Welcome back, everybody, to our second session. We have with us Advocate Prashant Mali, sir, and he'll be delivering in practical examples in cyber crime through AI. And to give a formal introduction, I would request CA Manish Dedhia, sir. Thank you, Vijeta ji, for giving me opportunity to introduce today's speaker, a learned one, Advocate Dr. Prashant Mali, who is going to give us a practical approach in today's live issues of real-life cybercrime cases in age of AI, which is a problem area in today's life and maybe for next a decade or so till we all learn how to manage this AI frauds which are happening constantly with all of us. So just to it's a slow learning that giving the whole profile will be difficult, but I will just read out in a brief manner. Advocate Dr. Prashant Mali, as by profession, is an advocate and he has master's degree in both computer science and law, and in India he is the first PhD cyber warfare and international cyber law advocate. He has been recognized in various jurisdictions and multiple times for being the best cyber lawyer. His contribution to the digital policy cyber security extends beyond his legal practice, and he has been contributor regularly on television. He has written various books and he is a regular contributor to research paper on these subjects relating to AI, cyber crime, etc. His various research papers and books have become a key textbook of law and technology for students across major Indian universities. His relentless drive to push boundaries and envisage a safer, more digital, advanced society has left a lasting mark on the legal, academic, and public policy landscape. Please join us to welcome him for this. May I request CA Upendra Jaiswal ji and CA Seema to come forward and give a token of love for JP Nagar Studies, sir, to the speaker. So, good morning. On this Sunday, I understand catching your chair and sitting, and especially after eating a good healthy breakfast. So whether the topic is AI, cyber, hardly matters, because natural instinct is more important. Why jati hai? Kaun? Nindiya. So, uske beech aapko jagane ki koshish karunga. So let's see how much I can do. बिकॉज अभी आप जगोगे नहीं तो डिफिकल्ट है आपके लिए. आपके लिए मैं
ये सभी प्रोफेशनल्स को बोलता हूँ, इट्स नॉट ओनली यू, मतलब नॉट ओनली चार्टर्ड अकाउंटेंट्स. थोड़ी दिन पहले मेरे लॉयर्स के बीच बात कर रहा था, तो आई वाज टेलिंग देम कि सुधरो सीखो वरना अभी मैं आई एम राइटिंग अ न्यू बुक, इट्स कॉल्ड नॉट एडवर्टाइजिंग, द बुक इज कॉल्ड एआई एज डेप्यूटी सीएक्सओ. उसका मतलब यह है कि अभी भी मैं आई डोंट वांट टू रिमूव ह्यूमन बीइंग फ्रॉम द मैनेजमेंट एम्प्लॉयमेंट ओके एज सच. तो अभी भी मैं थोड़ा वो हूं कि एआई को हम सीईओ के बीच पहले बिठाएंगे, कोई भी सीएक्सओ मतलब सीसो सीआईओ लॉयर जज. परसों मैंने एक आर्टिकल लिख के भेजा था हाईकोर्ट के जज को हमारे कि एआई एज ए डेप्यूटी जज, वो घुसाया उनको क्योंकि मैंने वो सब लिखा कि एआई सब वो कर सकता है जो तुम लेट करते हो लेट. ठीक है, तो उनको बड़ा गुस्सा आया कि ये सब कर लेगा तो मैं क्या करूंगा. तो मैं बोला कि हम उससे सिखाते हैं, उसका मानना नहीं मानना स्टिल यू आर अ जज, बिकॉज एआई कांट बी अ जज, एआई को हम हर चीज नहीं दे सकते हैं. तो फिर लेट अस फर्स्ट मेक इन डेप्यूटी थिंग, यू नो, हर जगह डेप्यूटी डेप्यूटी जज. मैं आईएएस ऑफिसर को भेजा कि डेप्यूटी ब्यूरोक्रेट डेप्यूटी मिनिस्टर, ऐसा एक सीरीज मैं लिख रहा हूँ उसको कि एआई का इमीडिएट इंप्लीकेशन हम कहाँ इंप्लीमेंटेशन कहाँ कर सकते हैं. तो लेट अस मेक इट डेप्यूटी, ही विल लर्न हाउ वी मैनेज एंड ही विल असिस्ट अस एड अस इंस्टेड ऑफ वन फाइन डे समबडी मेक्स एन ऐप विच डज एवरीथिंग एंड देन योर जॉब्स हैव गॉन. सो लेट अस फाइंड अ प्लेस फॉर एआई इन दिस होल, यू नो, अपना जो इकोसिस्टम है उसमें लेट अस फिक्स हिम समवेयर. So what I'm trying to do is I'm trying to fix AI's place in human society. कहाँ बिठाएंगे हम उसे? Okay? क्योंकि हम नहीं अगर उसे एक जगह बताएंगे तो वो अपनी जगह ले लेगा. So at right now we are at that juncture. Okay. So cases pending है कोर्ट में. तो AI का इस्तेमाल कर सकता है. यही तो बोल रहा हूँ. बहुत बढ़िया. So AI can be used in many. So AI can be a deputy chartered accountant. Okay. वो आखिरी में बोलना चाहिए ना, because आपका कॉन्फ्रेंस है. So what he can do, it can do many things. आप जरा सोच के देखो कि मैं तो पेड चैट जीपीटी यूज करता हूँ. ओके, पेड चैट जीपीटी में चैट जीपीटी 4 जो आया है उसमें अगर मैं लिखता हूँ कि राइट एन मराठी आर्टिकल फॉर अ दिवाली अंक, यू नो दिवाली में अंक निकलते हैं बहुत सारे, दिवाली मैगजीन ऑन दिस दिस टॉपिक एंड टेक दिस इनटू कंसीडरेशन, मैं वो इतने में इतना लिखता हूँ, वो एकदम मस्त क्रिस्प मराठी में आर्टिकल लिख के देते हैं. कितना मिनट लगता है वो? सेकेंड लगते हैं, सेकेंड्स. तो थोड़ी देर बाद अपने को हम पकड़ सकते हैं कि ये पॉइंट हमने सोचा ही उसने सोचा. ओके, तो मैंने क्या किया कि जैसे ही आपको मैंने टॉपिक दिया, मैं सोचा ये टॉपिक चैट जीपीटी को भी देखते हैं कि व्हाट आर द आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिलेटेड साइबर क्राइम्स अफेक्टिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट्स. पहले चार्टर्ड अकाउंटेंट्स लिखा तो पूरा दुनिया भर का बसाड उसने मुझे दिया. फिर उसमें मैंने एक वर्ड ऐड किया, इंडियन चार्टर्ड अकाउंटेंट्स. देखते हम क्या फ्लेवर आता है ना, मतलब हम और बाकी लोग सेम नहीं, आप जानते हो ना, क्योंकि अभी 10 हमारा लक्ष्मी पूजन आ रहा है ना, तो हम लोग क्या करेंगे, आज भी लाल रूप में स्वस्तिक बनाने वाले हैं, बनाएंगे ना. हाँ, तो वो सीपीए नहीं बनाता है वो, क्योंकि हमारा मिक्स ऑफ मॉडर्न एंड न्यू टेक्नोलॉजी हमेशा चलते रहेगा और वो ही हमारी मजबूती है कि हम आज भी 3 ईंटें लगा के खाना बना सकते हैं, लकड़ा वकड़ा जला के, और माइक्रोवेव में भी खाना बना सकते हैं. एआई को भी हम लोग ऐसे कुछ गावटी वाला प्रॉम्प्ट देते हैं, कभी भी उसका प्रॉम्प्ट सुन सुन के एआई वो इंडियन का हंसने लगा हो, क्या जैसे हम प्रॉम्प्ट देते हैं वो तुरंत बोलता है यू आर इंडियन, मालूम है उसको कि ऐसा प्रॉम्प्ट इंडियन दे सकता है. ओके, सो दैट लेवल ऑफ सोफिस्टिकेशन हैज बीन बिल्ट अप. नाउ कमिंग टू वेयर इज एआई टचिंग अस एंड हाउ मच. अभी यार सी पहले क्या था, देयर इज सी वी यू हैव टू रीड समथिंग व्हिच इज कॉल्ड एज
जनरल एआई, जनरल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ओके, जेन आई नहीं बोल रहा हूँ, जनरेटिव एआई नहीं बोल रहा हूँ मैं, जनरल एआई बोल रहा हूँ। जनरल एआई मतलब क्या है कि एआई सब जगह पे है और वो हर चीज सोच सकता है। मतलब मैं चलते वक्त सामने कुछ आया, देखो मैं एग्जांपल दे रहा हूँ आपको कि मेरा एक प्यून है, मैंने उसे बोला कि हाईकोर्ट में जाके मुझे मेरा बैंड ले आओ, लॉयर्स का बैंड, तो वो क्या करेगा, जाएगा उधर बैंड मांगेगा, अगर कोई सीनियर लॉयर खड़ा है तो उसको रिस्पेक्ट देगा कि भाई मैं बाद में लेता हूं, लेट हिम टेक इट ओवर। और आते वक्त इधर उधर झांक मार के आएगा, है ना। ये क्या, ये इंसान है। अभी एआई को मैंने बिठाया, एआई एज प्यून, व्हाट इज ही ट्राइंग टू डू, ही इज ओनली ट्राइंग टू एग्जीक्यूट माय इंस्ट्रक्शंस, गो एंड ब्रिंग अ बैंड। सो व्हाट इज गोइंग टू डू, बाय हुक एंड क्रूक ही इज गोइंग टू गो and bring a band form. He will not respect anybody. He doesn't know what a senior lawyer, he doesn't know, you know, where to stop, how much money to give, how much. तो ये जो limited चीज है, वो general intelligence में से लुप्त हो जाएगी। मतलब general intelligence जैसा आएगा, वो भी ऐसा behave करने लगेगा कि senior lawyer कौन है, सोचेगा। Okay, कौन से room में जाने का है, सोचेगा। So, this is small introduction of general AI when it comes. Now let us come to what are the cyber crimes which are going to happen and how fast. Now, अभी मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये ऑलरेडी हो रहा है। आप ही मुझे बोलो कि आपको याद है, आपको पहले मेल्स आते थे, नाइजेरियन मेल्स, लॉटरी लगी है ना, फेडेक्स स्कैम के, फिर इन्वेस्टमेंट के लिए मेल्स आते थे। कभी आपने Have you noted the English which they used to use? उसमें कुछ ना कुछ दिक्कत होती थी English में। और भी आप emails खोल के देखो, they are so convincing. The English grammatically is amazing. वो आपको कहीं बाहर they try to propose you what you are looking for. मतलब उसने anticipate कर लिया। How this is happening? Because they are cyber criminals are using AI based email chatbots. ईमेल बॉट्स यूज करने लगे हैं, तो उनका इंग्लिश अमेजिंग आ रहा है, उनको फोकस अमेजिंग आ रहा है कि आप चार्टर्ड अकाउंटेंट, तो मैं हम आपको यही पहले क्या था कि एक साथ दे यूज्ड टू सेंड मेल्स, एक साथ 1,00,000 लोगों को मेल भेज दिया, जिसको लॉटरी लगी जो फंस गया फंस गया। अभी क्या है, दे फोकस, वो देखते हैं कि आपका प्रोफाइल क्या, ये क्या, वो आफ्टर लुकिंग इनटू योर सोशल प्रोफाइल, पब्लिकली अवेलेबल प्रोफाइल, दे कंपोज अ मेल फॉर यू एंड देन दे सेंड यू, तो हिट रेशियो जो है उसका अच्छा होता है। एंड आप हमेशा सोचते रह जाते हो कि देखो क्या है ना, हम लोग हैं थोड़ा फेथ वाले लोग, अंदर श्रद्धा बोलूंगा नहीं, बट वी आर फेथ ओरिएंटेड पीपल। तो क्या होता है कि बहुत सारे उपास हम करते रहते हैं, बहुत सारे देवियों को, देवताओं को मानते हैं, है ना, अलग अलग। क्या होता है कभी कभार ऐसे आप देवी की पूजा कर रहे हो और उसी टाइम ऐसा मेल आ जाता है कि लॉटरी लग गई, तो वो आदमी अक्सर क्या करता है, किसी को बोलता नहीं है, सोचता मिल गया फल मुझे, और वो फल अकेले ही खाने के चक्कर में जितना भी फल उसके घर पे होता है वो किसी और का फल देके खत्म हो जाता है। ये उसका सोशल साइबर साइकोलॉजी पे वो खेल रहे हैं हमारे। ओके, तो ये साइबर क्रिमिनल्स नाइजीरिया में बैठ के कुछ नहीं कर रहे, अभी सब इंडिया में बैठ के ही कर रहे हैं। कहाँ कर रहे हैं, एक मेवाड़ के यहाँ पे एक पूरा इलाका है नू, हरियाणा में नू नाम का एक जगह है, फिर ये मेवाड़ रीजन है आपका राजस्थान, ये राजस्थान हरियाणा यूपी इसका एक मेवाड़ रीजन आता है, और उसमें क्या है 3 states बाजू बाजू में ही है। तो उन लोग क्या करते हैं, अगर ये स्टेट का पुलिस आ गया तो उसके बाजू में खेत में जंप मार के चले जाते हैं, और ये सब करते हैं, और उसमें से उन्होंने बहुत इवॉल्व किया है। ये जो इनके यहाँ पे जो पूरे गांव के गांव साइबर क्राइम करते हैं, और उनका ये फुल टाइम काम है, पार्ट टाइम काम ड्राइवरी है। ड्राइवरी किस चीज की है, ट्रक ड्राइवर। तो क्या करते हैं, जैसे मालूम पड़ा कि पुलिस की रेड होने वाली है, तो ट्रक पकड़ के निकल लेते हैं दूसरे स्टेट में, 2-3 महीने बाद ही आते हैं, सब तो दूर चलता है। ये उन्होंने इजी वे टू सरकमवेंट ढूंढ लिया,
और एआई का यूसेज का इश्यू क्यों है मुझे मैं आपको बताना चाहता हूं, बिकॉज एआई इज नाउ कम टू योर मोबाइल फोन्स। एप्पल इंटेलिजेंस तो आया है, सैमसंग अपना इंटेलिजेंस यूज कर रहा है, चैट जीपीटी गेट्स इंटीग्रेटेड एवरीथिंग। देखो कितना मजे वाला चीज है कि आप लोगों ने जब अपना चार्टर्ड अकाउंटेंसी शुरू किया, मैं एवरेज एज देख के बता रहा हूँ, तो वो आप टैली का सॉफ्टवेयर यूज करते थे, बराबर, जो फ्लॉपी में या सीडी में आती थी। वहां से हम गए टैली के बाद में वो वेब बेस्ड टैली में चले गए, फिर ऐप बेस्ड टैली में भी, ऐप हम लोग ऐप, अभी का जमाना क्या ऐप का है। अभी आप जब तक आप संभलो नहीं ना, तो द जमाना इज चेंजिंग एंड इट्स बिकम एजेंट का जमाना। सडनली दे आर स्टार्टेड टॉकिंग अबाउट एजेंट्स। एजेंट क्या है? एक छोटा सॉफ्टवेयर है जो चैट जीपीटी को यूज करके आप अपने तरफ से मोड़ के आप उसे बना सकते हो। वेट फॉर फ्यू डेज, आप ही में से कोई एक चार्टर्ड अकाउंटेंट एजेंट ये बना देगा चैट जीपीटी को यूज करके। आप चैट जीपीटी के अंदर जाके देखोगे तो यू विल गेट एजेंट्स, एजेंट्स विच डू स्पेसिफिक थिंग्स फॉर यू। ओके, यू कैन इजिली डू इट। और अगर अभी भी आपने चैट जीपीटी इंस्टॉल नहीं किया है, तो टुडे इज द टेक अवे कि घर जाते वक्त ही आप चैट जीपीटी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करो, उससे बात करने लग जाओ। अभी मजे वाली चीज है, आप बोलोगे मेरे को इंग्लिश टाइप करने में अच्छा नहीं लगता, बोलो उसको, वो सुन रहा है। आप माइक्रोफोन पे क्लिक करो, उसको आप सवाल पूछो, वो इंग्लिश में आराम से कन्वर्ट कर दे। आप बोलोगे मेरी इंग्लिश तो वो इंग्लिश है, इंग्लिश वो इंग्लिश भी समझते हैं के, तो उसको इंग्लिश में कन्वर्ट करके इट विल गिव यू, ट्राई एंड गिव यू आंसर। तो आज आपको ये करना है, इंस्टॉल चैट जीपीटी एंड ट्राई टू फाइंड। अच्छा मजे वाली चीज है कि आप बोलिए मैं चैट जीपीटी को पूछूं क्या, नहीं ये भी सवाल आते हैं हमारे मन में इंडियन से, ये भी आप उसको पूछ सकते हैं, व्हाट शुड आई आस्क यू। ओके, एंड व्हाट प्रॉम्प्ट शुड आई गिव फॉर गिविंग मी दिस, प्रॉम्प्ट लिखने के लिए भी देता है। अच्छा आप समझो आपको चैट जीपीटी से डर होता है, इंसान को डर, गूगल को पूछो, गूगल के अंदर भी जेमिनी आ गया, जेमिनी है, तो जेमिनी को पूछो जाके कि व्हाट प्रॉम्प्ट आई शुड गिव टू चैट जीपीटी फॉर दिस आउटपुट। हाँ व्हाट्सएप में, लेकिन मेटा एआई अभी उतना तगड़ा नहीं बना है, उसका जो लर्निंग है उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है चैट जीपीटी से, यू कैन कंपेयर। अच्छा ये भी आप जब आपको फ्री वक्त होता है ये काम कर सकते हो, एक ही सवाल तीनों को पूछो, जेमिनी को पूछो, चैट जीपीटी को पूछो और मेटा को पूछो, है ना, बीजेपी को, कांग्रेस को, एसपी को पूछ सकते हो। तो दिस वे यू कैन कम विथ योर ओन, खेमे में बढ़ने वाले हैं जी इंडिया, वैसे भी हम खेमे में ही बढ़ते रहते हैं, ग्रुपिज्म हमारे अंदर ही है, हमारा डीएनए का वो है, आर्किटेक्चर है, तो हम बढ़ने वाले हैं। कौन सा अच्छा, हम कहाँ बैठेंगे, जो हमारी भाषा समझेगा, हिंदी समझेगा, रुद्राणी समझेगा, राजस्थानी समझ रहे हैं, वो अपना लिए अच्छा। तो इसीलिए पहले दिन से सब भाषा समझ रहे हैं, 10 लैंग्वेज समझते हो, उसमें हिंदी और मराठी दोनों है, गुजराती भी है और तमिल भी है। ठीक, सो नाउ कमिंग टू, विद दिस इंट्रोडक्शन कमिंग टू, व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्राइम्स विच आर अफेक्टिंग। अभी जो मेरे पास केसेस आ रहे हैं मेरे लॉ फर्म के पास, सबसे इंपॉर्टेंट केस आ रहा है वो है डिजिटल अरेस्ट। नाउ व्हाट इज डिजिटल अरेस्ट? द फन पार्ट इज कि डिजिटल अरेस्ट नाम का कोई शब्द भी लॉ बुक में है नहीं। आप किसी को, हमारे यहाँ अरेस्ट के वादे होते हैं, डिजिटली अरेस्ट कहाँ करने चले, मतलब ये इंडिया से कहाँ, अगर आप एफआईआर करने जाओ तो पहले तो आपको शक के नजर से देखते हैं, है ना, मतलब एज अ लॉ फर्म मेरे पास बड़े बड़े क्लाइंट्स हैं जो पुलिस एफआईआर नहीं करती, इसलिए हमारे पास आते हैं ताकि हम ड्राफ्ट करें, पुलिस के साथ लाइजन करें और उनकी एफआईआर करें। ओके, और वो हम प्रीमियम चार्ज करते हैं उसके साथ वो करने के लिए। तो डिजिटल अरेस्ट में क्या होता है, मैं आपको दो तीन रियल लाइफ केसेस बताता हूँ। अभी देखो मैं अभी मुंबई का केस को थोड़ा लास्ट में बताता हूँ। अभी मेरे पास एक नासिक का क्लाइंट है, नासिक के क्लाइंट का कितने पैसे गए वो बताता हूँ, तो इंटरेस्ट ज्यादा डेवलप होगा, है ना, बिकॉज आपको फिगर्स ज्यादा अच्छे लगते हैं। तो 3.5 करोड़ गए उसके। अच्छा उसका बैकग्राउंड देता हूँ, ही इज एन एक्स आईआईटीयन,
72 years person, और भी उनका बेटा सिलिकॉन वैली में एक बड़ा स्टार्टअप का फाउंडर है. ओके, वो इंडिया में क्यों आए थे? ओके, बिकॉज यूरोप में बेटा इंडिया में क्यों आए थे? टैक्स भरने. ओके, उन्हें आ गया मैसेज कि वी नो योर अकाउंटिंग हैज प्रॉब्लम इश्यूज, सो देयर विल बी यू नो ईडी इज इन्वेस्टिगेटिंग द मैटर. ये हमको धमकी आई और फिर वैसे फोन आ गया कि ईओडब्ल्यू एंड ईडी इन्वेस्टिगेटिंग योर मैटर, आप अपना फोन नीचे नहीं रखोगे, जो जो बोल रहा हूं वो करोगे. तो जो जो बोल रहा हूं वो करोगे. उन्होंने बोला कि अभी अगर आप फोन रखते हो नीचे और आपका टैक्स वैक्स जो जो बकाया है वो नहीं भरते हो तो आपको अरेस्ट हो जाएगा. ओल्ड पर्सन अलोन इन हिज बंगलो केम टू पे टैक्स, इसलिए उनके दिलो दिमाग में वही था कहीं टैक्स वायोलेशन ना हो गया, वो हो गया. कॉट इन द एग्जैक्ट पॉइंट, तो जैसे पकड़ा उन्हें तो उन्हें बोला कि हाँ आपको फोन नहीं रखना है, आप घर पे ही रहो, कहीं जाओगे नहीं, किसको बोलोगे नहीं. फिर उन्हें बैंक जाने को बोला गया कि पैसा ये अकाउंट बोलेंगे, वहां वो अकाउंट में पैसा ट्रांसफर करो. और कहां कहां ट्रांसफर किया? उनके बैंक का एफडी तोड़ा उन्होंने, खुद ही तोड़ा. अभी मजा सुनो, जब भी हमारे पास आया उनका बेटा, मेरे को यूएस से मेरे से बात कर रहा था, हम पुलिस के पास ले गए उनके पास, तो पुलिस भी अलग स्वागत कर रहा है. पुलिस बोल रहे हैं अब तक हमारा रिकॉर्ड 2.5 करोड़ का था, अभी आपका बड़ा वाला आ गया है 3.5 करोड़ हैप्पीनेस. तो मैं तो मैं नहीं था, मेरी जूनियर गई थी, तो मैं आई नो द सीपी, आई ट्रेन आईपीएस ऑफिसर्स, तो मेनी ऑफ द आईपीएस ऑफिसर्स आर माय स्टूडेंट्स. मैंने उसे फोन किया, मैंने ये क्या मजाक कर रहा है ये? तो मुझे वो बोल रहा है कि सर और तूने प्रिकॉशन क्या लिए अब तक? मैंने मतलब मैं सिखाते रहता हूँ इतना कि हम प्रिकॉशन ले डाल. तो मुझे बोल रहे कि सर हमने सारे बैंक मैनेजर्स को बोल दिया है कि कोई भी सीनियर सिटीजन आपके यहाँ पे एफडी तोड़ने आएगा तो तोड़वाना मत, पहले मुझे फोन करो, मतलब साइबर पुलिस को फोन करो करके नंबर दे चुके हैं. वो इसके सामने बोल रहा है और ये अंकल हमको बोल रहे हैं साहब इसको मत बोलिए, बैंक मैनेजर ने तो मुझे भी बोला था कि मत तोड़ो. मैंने उसे बोला कि पुलिस को मत बोलो, तोड़ो. ओके, सो दिस इज डिजिटल अरेस्ट. कि अभी मजा ये है क्या? वैसे तो मैं आपको साइबर क्राइम के नीचे ये बोल रहा हूँ, और एज अ साइबर लॉयर इफ यू आस्क मी, साइबर क्राइम है ही नहीं. इसको साइबर मतलब आईटी को एड किया, यूज्ड एज एन एड. ये क्राइम कौन सा है? ये सोशल इंजीनियरिंग फ्रॉड है. आई रिपीट, दिस इज सोशल इंजीनियरिंग क्राइम. साइबर क्राइम है नहीं. साइबर क्राइम में एक सेक्शन जरूर है हमारे इसमें, जिसे कहते हैं आइडेंटिटी थेफ्ट या इम्पर्सोनेशन. बिकॉज इन इम्पर्सोनेटिंग वॉट सीबीआई ऑफिसर या ईडी का ऑफिसर, इसलिए वो ले रहे. बाकी ऑब्वियसली बीएनएस के अंदर जो चीटिंग है, फॉर्जरी ऑफ इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड है, वो सेक्शन उन पर लगते हैं, या क्रिमिनल इंटिमिडेशन है, ये सब उस पर सेंक्शन लगाते हैं हम लोग. मुद्दा क्या है कि डिजिटल अरेस्ट इतना बड़ा ये हो चुका. आपने देखा होगा 10 दिन पहले वो क्या नाम था उनका, वर्धमान कंपनी के जो उनके फाउंडर थे, उनको इतना बड़ा चूना लगा दिया था उन्होंने, 7 लाख का, 7.5 लाख का, 7 करोड़ का लगाया. अभी वर्धमान जी थे इसलिए 5.25 करोड़ उन्होंने तुरंत मिला दिया, लेकिन बाकी उनका क्या? ये 3.5 करोड़ में से कितने मिले मालूम है अब तक उनको? 12 लाख. अभी मैं थोड़ा ऊपर जाता हूँ. अभी ये मैं अंधेरी लोखंडवाला में रहता हूँ, हमारे अंधेरी में पास में ही पंडित जसराज, आप सब लोग जानते हो, उनका बेटा, वो भी अभी सीनियर सिटीजन हो चुके हैं. उनको अभी ये जो नेक्स्ट वाला फ्रॉड है, ये डिजिटल अरेस्ट का नहीं है, ये है स्टॉक मार्केट ऐप फ्रॉड. ये मतलब इसके इतने लेवल के मेरे पास क्लाइंट्स है, और दोनों तरफ के. मैं आपको दोनों तरह की स्टोरियां बता रहा हूं. तो इनको
इन्होंने कहीं पढ़ा कि ब्लैकस्टोन और किसी की टाइप होने वाला है, और वो कुछ वो मार्केट में उसके हिसाब से कुछ म्यूचुअल फंड निकलेगा या ऐसा सब कुछ पढ़ा होगा। अभी जैसे ही कोई न्यूज आती है, ये फ्रॉडस्टर क्या करते हैं, व्हाट्सएप पे आपको मैसेज भेज देते हैं कि हम लोग यहाँ यहाँ से बोल रहे हो, आपको इन्वेस्ट करना है तो ग्रुप को ज्वाइन हो जाओ। वो ग्रुप को ज्वाइन, द मोमेंट दे ज्वाइन ही ज्वाइंस दैट ग्रुप, वो ग्रुप में ऑलरेडी 20-25 लोग होते हैं जो उन्हीं के मेंबर होते हैं। अच्छा दे स्टार्ट सेइंग टू ईच अदर कि मुझे इतना फायदा हो गया, उतना फायदा हो गया, यू नो आई अर्न दिस मच दैट मच। तो ये जो थे वो जहां से मैं आ जाता है गुड, और इनका पैसा इन लोग 10-20 हज़ार रुपए नहीं मांगते, ये सिर्फ करोड़ों में ही चलते हैं। प्राइवेट प्लेसमेंट ऑफ शेयर्स, आपको प्री प्लेसमेंट शेयर देंगे आपको 50 लाख है, 50 लाख, 10 लाख, 20 लाख, 60 लाख, और आपको दे प्रॉमिस यू अ बिग रिटर्न। अब ये बिग रिटर्न प्रॉमिस कैसे करेंगे, इसलिए दे गिव यू अ फेक ऐप। वो ऐप में ऊपर ब्लैकस्टोन, ब्रिकस्टोन, अर्निंग कैपिटल, धन ऐप, मतलब ये बहुत सारी कंपनी है, एवरीबडी इज गेटिंग बी फ्रॉडेड, इनका नाम लिखा होता है, एंड इट इज सो कन्विंसिंग कि आपको आपका पैसा रोज बढ़ते हुए दिखता है ऐप में। मतलब अब मैं 10 दिया, फिर 15, 18, रोज खुश हो रहे हो। सो सम पीपल दे गो टू द बैंक, टेक लोन एंड गिव देम मनी, ओके, एंड सम पीपल दे आस्क देम ओनली ऑन व्हाट्सएप, डू यू प्रोवाइड लोन। मतलब चोर जो आपसे चोरी कर रहा है उसी से भी लोन लेके उसी को पैसा देते हैं, और इट इज सो, दे आर सो स्टंग बाय इट That they keep giving money and they can go in crores of rupees, 3 करोड़, 4 करोड़। ये जो इन्होंने जो आपको केस बता रहा हूँ, उन्होंने कुछ 4 करोड़ रुपए दिए, 4.25 करोड़ रुपए, और वो इतने कन्विंस थे कि उन्होंने अपने बीवी की एफडी तोड़ी, जमाई की तोड़ी, और जो शादीशुदा बेटी है उनकी तोड़ दी। अभी जब मालूम पड़ा ऐसा हुआ तो सर इमेजिन, उनको पैसे जाने का उतना खौफ नहीं था, बीवी गाली दे रही है, उनके जमाई पूछ रहे हैं ऐसा क्या कर रहे हो, बेटी बोल रही है, और कोई मुझे बना के गया, बोल एबीसी। तो वो जो गम होता है ना वो सबसे ज्यादा होता है। और आप बोल रही हो चलो ये म्यूजिशियन थे, मेरे पास नवी मुंबई से एक सीनियर सिटीजन है, हस्बैंड वाइफ, वाइफ एक्स आरबीआई, हस्बैंड एक्स यूनियन बैंक, इनको चुनाव लगाया गया 3 करोड़ का। अच्छा मैंने पूछा वाइफ को उनके कि मतलब मैंने इनको एफडी तोड़ के दिए, मतलब क्यों, तो इनको कुछ रिक्वायरमेंट थी, क्या रिक्वायरमेंट, वो नहीं बोला कि इनको रिक्वायरमेंट आन पड़ी इसलिए हमने इन्वेस्ट किया, मतलब सेफ इन्वेस्टमेंट में से निकाल के दिया। तो स्टॉक मार्केट ऐप फ्रॉड इज अ बिग थिंग व्हिच इज हैपनिंग, उसके लिए भी एआई का यूसेज करते हैं। एआई यूसेज कहां करते हैं, टू नो योर प्रोफाइल, कि आपको किन चीजों में रुचि है, किन चीजों में आपका किधर आप इन्वेस्ट करते हो, किधर आपका एसेट क्लास में कहाँ क्या इन्वेस्टमेंट है, कब करते हो, क्यों करते हो, सो मेनी थिंग्स, यू नो देयर इज सो मच अमाउंट ऑफ डेटा आपका और मेरा विथ दिस एड टेक इंडस्ट्री लाइक गूगल, फैंग, ये जो इंडस्ट्री, इनके पास इतना डेटा है ना अपने पास कि आपको आपकी वाइफ या आपके हस्बैंड जितना प्रेडिक्ट नहीं कर पाएंगे उतना गूगल आराम से कर लेगा, या जो ये एल्गोरिथम है वो इतना कर लेगा। क्या आप जानते हो कि जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ वो गूगल अभी सुन रहा है, ओके, जो अभी आप सुन रहे हो वो आपका मोबाइल भी सुन रहा है, क्योंकि आपके आपके मोबाइल में माइक्रोफोन है और उसको हार्डवेयर बटन है नहीं, है क्या, नहीं है, तो वो सुन रहा है आपको। अच्छा आप बोलोगे मैंने ये ऐप में गूगल में माइक्रोफोन बंद करके रखा है, वेरी गुड, लेकिन आपने कोई और ऐप में माइक्रोफोन चालू रखा है जिसका गूगल से टाइप है, तो वो वहां से आपका आउटपुट ले रहा है। आपको ये सुन के आपका दिमाग ही हो जाएगा कि पूरे वर्ल्ड में 2-3 कंपनियां है जिसको एबीसी टेस्टिंग बोलते हैं, वो सिर्फ यही करती है और वो करोड़ों का पैसा कमाती है। वो जब आप स्क्रॉल करते हो ना कोई भी चीज, तो आपका स्क्रीन का फोटो लेती है कॉन्स्टेंटली, एवरी
सम सेकेंड्स फोटो लेती है कि आप क्या चॉइस, कहाँ रुके आप, कितने देर रुके, ये फोटो लिया जाता है और आपकी प्रोफाइलिंग क्रिएट की जाती है। और अमेजोन में ये होता है, इंस्टाग्राम पे ये होता है, ये सब पे होते रहते हैं कॉन्स्टेंटली, और इसका डेटा बनाते हैं आपका एंड दिस इज गेटिंग सोल्ड। और इसको एआई लगाते हैं, और एआई लगाने से, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के एल्गोरिथम लगाने से, योर प्रोफाइल एंड वेर व्हाट यू विल थिंक बिकम्स वेरी एविडेंट टू देम। सो यू नो यू विल बी ज़ैप्ड टू नो दैट दे नो एट व्हिच डे व्हिच टाइम व्हाट यू थिंक इट्स सो ड्रेडली। आप लोग इतना इतना हाँ इतना है बिकॉज क्या है, आप और मैं इतना एनालिसिस नहीं कर पाते। ये जो इनका सॉफ्टवेयर है ये यही करता रहता है। और इनका डेटा कितना है आपको पता है, इनके पास यूएस में, इंडिया में, और इतना बैकअप्स है कि आपके बारे में द डेटा इज ह्यूमंगस एंड दिस डेटा गेट्स कॉन्स्टेंटली एनालाइज। सो आज अगर आप मुंबई मिरर पढ़ोगे ना, संडे मिरर जो आया उसमें देखो, देयर इज माय कोट इन इट अबाउट डेटा थेफ्ट। डेटा थेफ्ट पे आया कि डेटा चोरी हो रहा है, बहुत सारे कॉर्पोरेट में डेटा चोरी हो रहा है। क्यों डेटा चोरी हो रहा है, क्योंकि इंडिया में अपने यहाँ जो एम्प्लॉय काम करते हैं ना, आपके यहाँ भी वो सोचते हैं कि ये डेटा मेरी ग्रेजुटी है, तो वो जाके पेन ड्राइव में लेके जाता है या फिर ईमेल पे फॉरवर्ड करके जाता है, जाता ना, और आप लोग यहाँ जाता ही है, हमारे यहाँ जाता है, लॉयर्स के यहाँ जाता है, सीए के जो इंटर्न होते हैं ड्राफ्ट वाफ्ट सब लेके चले जाते हैं। और ये हमारे इतनी कॉमन प्रैक्टिस है कि हम केस करेंगे इस पे, ये बिलीव नहीं करते हो, ये तो मेरा हक है। सो डेटा थेफ्ट इज सो कॉमन हियर, बट डेटा इज फूड टू दिस एआई। एआई को क्या खाना है, एआई का डेटा, और वो डेटा आपके और मेरे बारे में जो है वो ऑलरेडी ये इनके पास जा चुका है बहुत सारा, और आगे जाते रहेगा। ओके, सो मैंने आपको दो क्राइम्स बताए, एक था स्टॉक मार्केट ऐप फ्रॉड। अच्छा, स्टॉक मार्केट ऐप फ्रॉड में एक और केस बताऊंगा, 25 करोड़ गवाए हैं किसने, हिंदुस्तान यूनिलीवर की एक्स डायरेक्टर, शी इज लेडी, सिंगल लेडी है, उसके पास अपनी मम्मी डैडी रहते हैं, उन्होंने 25 करोड़ गवा दिए। इमेजिन करो जब वो केस फाइल हुई ना, तो जो वहां के सीनियर पीआई थे मैंड्रा साइबर पुलिस स्टेशन के, वो जब ये अपने जीप में बैठे थे, वो कुछ मोमेंट तक ऐसे ट्रांस में थे, 25 करोड़ गया और सोच रहे थे, समझ रहे कि 25 करोड़ किसी ने किसी पे ट्रस्ट करके दे दिया, वो गया। सो दिस टाइप ऑफ फ्रॉड्स, यू नो, दिस टाइप ऑफ ह्यूज क्राइम्स, यू नो, साइबर रिलेटेड क्राइम्स आर हैपनिंग यूजिंग एआई बेस्ड टेक्नोलॉजी। सो दिस इज कॉल्ड एज स्टॉक मार्केट ऐप फ्रॉड। ये जो ऐप है वहां पे एआई यूज हो जाता है। सो आई टोल्ड यू अबाउट स्टॉक मार्केट ऐप फ्रॉड, आई टोल्ड यू अबाउट डिजिटल अरेस्ट रिलेटेड फ्रॉड जो अभी सबसे ज्यादा समाज में है। आई एम गोइंग टू टेल यू अबाउट रेमेडीज आल्सो, सो आई एम नॉट ओनली टेलिंग यू अबाउट द ये कि ऐसा हुआ तो करोगे क्या करके। हाँ, मैं आ रहा हूँ उस पर, सब पे पहले थोड़ा टाइप्स ऑफ बता दो, तो आप लोग भी यू नो आपका टेक अवे अच्छा होगा, आपके क्लाइंट्स को, फैमिली मेंबर्स को। चार्टर्ड अकाउंटेंट्स भी बहुत लोग इसमें फंसे हैं, लेट मी टेल यू, लॉयर्स भी फंसे हैं ये सब इसमें। सो यू नो जजेस फंसे, ओके, सो पीपल आर गेटिंग यू नो एंटैंगल्ड इन दिस काइंड ऑफ फ्रॉड्स। सो ये टाइप है। थर्ड ऑब्वियसली मैट्रिमोनियल फ्रॉड्स, मैट्रिमोनी फ्रॉड में भी एआई यूज कर लेते हैं प्रोफाइलिंग के लिए। ओके, फिर वो ऑब्वियसली फेडेक्स, आपको फोन आते होंगे ना कि आपका पार्सल टेलीकॉम डिपार्टमेंट से बात कर रहा हूँ, मोबाइल फोन से आता है और आ जा रहा हूँ, बस वो रो जाता है आजकल, मतलब वो इतना नॉर्मल है कि आपको ऐसा टिंग टांग टोंग वाला आवाज आने लग गया फोन में से, तो काट ही देने का उसको। और सी गवर्नमेंट क्या कर रही है अभी, चलो आपका पॉइंट ले लेते हैं, गवर्नमेंट ये कर रही है कि गवर्नमेंट ने एक नंबर घोषित कर दिया है,
कि उस नंबर से अगर फोन आता है, सबको एक ही नंबर से आपको फोन करना है, तो आपको मानना है कि ये बैंक से है या इंश्योरेंस कंपनी से है या टेलीकॉम से है, तो ये मेरे ख्याल से आई गिव यू द नंबर, हाँ 160 से अगर आता है, बिगनिंग विथ 160, तो आपको ये ऑथेंटिक फोन मानना है, ओके, वरना इसे ऑथेंटिक नहीं मानना है। मोबाइल नंबर से आएगा तो वो मानना ही नहीं है। अच्छा, मैं आपको थोड़ा पीछे की दुनिया बताता हूँ उसके, कि ये साइबर क्राइम घटते कैसे, फिर अपन गवर्नमेंट और रेमेडीज की तरफ जाते हैं। जो मैं बता रहा था आपको, ये न्यू, ये जो बेल्ट है, मेवात रीजन जो है, और एनसीआर में कॉल सेंटर्स के कॉल सेंटर्स बने हुए हैं, मतलब चार चार माले के कॉल सेंटर, 2000 लोग काम कर रहे हैं, सिर्फ यही काम करते हैं। बदनाम तो चाइना था पर। नहीं नहीं वो हाँ, देखो क्या है, आपको लैंग्वेज इंपॉर्टेंट है ना, आप चाइनीज वालों कोई बात करेंगे तो आप बात नहीं कर पाओगे उससे। हाँ, तो यहाँ पे द फ्रॉड्स इज अ सिंडिकेट, और इतना बड़ा क्राइम, मैं आपको, हमारे यहाँ मीरा रोड में ये चलता था, क्या जो उसमें मैं पूरी तरह से इन्वॉल्व था उसको तोड़ने में, 600 लोगों को हमने एक साथ अरेस्ट कर लिया। वो क्या करते थे, वहां पे चार माला था, चौथे माले पे एक बकायदा ट्रेनर होता था, वो उनको सिखाता था कि कैसे आपको यूएस वालों, यूएस वालों को लूटते थे कि हाउ टू स्पीक इन यूएस बेस्ड एक्सेंट। अभी मजा ये था कि जो लोग उधर फ्रॉड करने बच्चे बैठते थे ना, उनको पगार दी जाती थी 15,000, तो वो कौन थे, 8वीं 9वीं 10वीं फेल, उनको इंग्लिश आती है क्या, नहीं, उनके उनके स्क्रीन पे हिंदी में लिख के दिया जाता था इंग्लिश अनुवाद, मतलब वो हिंदी में पढ़ते थे, इंग्लिश भाषा निकलती थी, ओके, मुंह से पढ़ते हिंदी में थे लेकिन इंग्लिश निकलते, ऐसा स्क्रिप्ट था, और उन्हें वो पढ़ाया जाता था बकायदा हाउ टू डिफ्रॉड यूएस पीपल, और फिर हमने उसे उन्हें ढूंढ निकाला, केस बनी उस पर, अभी अगर आप डॉक्यूमेंट पे देखते हो तो उस पर डॉक्यूमेंट्री भी बन चुकी है, और वो उसका पूरा जो तार है वो गुजरात तक चली गई थी, और गुजरात में तो 5,000 लोग काम करते थे, और पूरी पूरे, और वो जो उसका मेन कल्प्रिट था उसने इतना पैसा कमा लिया था कि उसने विराट की लैम्बो, वो अपना फरारी खरीद ली थी, इतना पैसा उसके अंदर। सो साइबर क्राइम इज नॉट डन बाय वन पर्सन, इट्स अ कंप्लीट सिंडिकेट नाउ व्हाट वी आर इन्वेस्टिगेटिंग। तो पैसा चाइना जा रहा है, पैसा थाईलैंड जा रहा है, पैसा दुबई जा रहा है, सो द मनी फ्लो इज ऑल्सो टू मच। नाउ व्हाट इज द रेमेडी, आपके साथ, आपके घर वालों के साथ अगर ऐसा कुछ फ्रॉड हो जाता है तो सबसे पहले क्या करना, गोल्डन अवर होता है 7-8 घंटा पहले, शुरुआत क्या 7-8 घंटे, उसमें यू नीड टू कॉल 1930, बहुत सिंपल स्टेप है, 1930 आपके मोबाइल में, आप उसको सेव भी करके रखो कि कुछ भी, फर्स्ट थिंग व्हाट यू नीड टू डू इज 1930 पे फोन करेंगे। अभी 1930 किसने फोन किया और उसके इश्यूज है तो बाद में बात करेंगे, 1930 को आपको फोन करना है, या अगर नहीं लगता है वहां पे तो cybercrime.gov.in पे जाना है, cybercrime.gov.in, बहुत सिंपल है, बट 1930 वाज वेरी इफेक्टिव, वहां फोन करके आपको बैंक डिटेल्स देने जहां पे आपने पैसे ट्रांसफर किए, तो वो क्या कर देते हैं, उस बैंक टारगेट अकाउंट डिटेल्स को फ्रीज कर देते, सो दे फ्रीज द बैंक अकाउंट सामने वाले, एक बार फ्रीज हो जाता है ना, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप है, वी कैन गो टू द कोर्ट, फाइल रिटर्न ऑफ प्रॉपर्टी एंड ट्राई टू गेट द मनी बैक, पर फ्रीज करना बहुत जरूरी, कि एक बार पैसा निकल गया जो कैश में निकलता है आगे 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 अकाउंट में जाके, फिर आपको मिलना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, ओके, सो 1930 इज अ नंबर विच यू शुड इमीजिएट किसी के लिए भी करो। और उस दिन हमको यूएस से फोन आया था, वो उनके साथ जो ये स्टॉक मार्केट फ्रॉड, वो यूएस में बैठ के ट्रेडिंग कर रहे थे इसके साथ, सोचो इंडियन आदमी यूएस गया है, वहां बैठ के ये इंडियन फालतू कंपनियों के साथ में ट्रेडिंग कर रहे हैं, पैसा गया। अभी उनकी दिक्कत ये है कि वहां से वो 1930 पे फोन नहीं कर सकते, ओके, तो फिर उन्होंने हमारे ऑफिस फोन किया, हमारे लॉयर ने फोन किया, उनको कॉन्फ्रेंस पे लिया, और फिर उनकी केस हमने 1930 पे लॉक की, ओके, सो दीज इश्यूज ऑल्सो डू हैपन, ओके, सो 1930 इज फर्स्ट रेमेडी। सेकेंड, आप cybercrime.gov.in पे जाके आपकी कंपनी अकाउंट, अपना जो आपका कंप्लेंट है वो लॉक कर सकते हो, और वो
It's a forwarding mechanism. So it will forward it to your nearest police station. Okay. So these are the two immediate remedies which you can do. तीसरा आप कंज्यूमर में फाइल कर सकते हो अगर आपको दिख रहा है कि बैंक की दिक्कत है. तो सम पीपल अप्रोच टू मी सर ये ऐप वाज प्रेजेंट इन एप्पल स्टोर तो ये ऐप वहां से कैसे हो सकता है अगर ये फ्रॉड ऐप है तो हम एप्पल पे केस कर सकते हैं. तो एवरी फैक्ट्स इज अ डिफरेंट स्टोरी ऑल टुगेदर हम जब बात करते हैं उसमें. नाउ कमिंग बैक टू कि एआई हमें क्या क्या कर सकता है. एआई व्हाट एआई इज हेल्पिंग पीपल टू कमिट अ क्राइम. देखो एआई से हम कोई भी स्क्रिप्ट ले सकते हैं. यू नो यू वोंट बिलीव हाउ टू कमिट अ क्राइम ऑन पर्टिकुलर एस्पेक्ट. अगर आप इतना भी लिखते हो एआई पे एआई कैन गिव यू अ सॉल्यूशन और वो सॉल्यूशन आपको दिक्कतें दे सकता है. ओके सो अभी आपको क्या करना है मतलब एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट इन योर ऑफिसेज आपको क्या क्या करना है. तो चार्टर्ड अकाउंटेंट के साथ और कौन सा साइबर क्राइम होता है. एक सबसे बड़ी दिक्कत आपके पास जो है वो है डिजिटल सिग्नेचर्स ऑफ योर क्लाइंट्स. सबसे बड़ी लाइबिलिटी. ओके और ये मैं आज से नहीं बोल रहा हूँ सन 2002 से बोल रहा हूँ कि डिजिटल सिग्नेचर्स कैनॉट बी साइंड बाय क्लाइंट सिग्नेचर्स कैनॉट बी साइंड बाय चार्टर्ड अकाउंटेंट. ओके ये मतलब एस्टैब्लिश फैक्ट है. और आप लोग फंसते कब हो मतलब मेरे पास जो केसेस आते हैं चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ले आते हैं दो पार्टनर है झगड़ा कर रहे हैं आपने फाइल कर दिया किसी का तो एक पार्टनर बोल अगेन कम बैक टू यू से कि हमने तो बोला ही नहीं था फाइल करने के लिए तो ये बिकॉज आपके पास थी आपने फाइल कर दी थी उसको. वन पार्टनर हैज टोल्ड टू यू देन हाउ टू डू हाउ टू गो अबाउट दिस. सो दिस टाइप ऑफ थिंग्स फ्रॉड्स मतलब वो जो डिजिटल सिग्नेचर के वो है वो आपके साथ ज्यादा आते हैं. डिजिटल सिग्नेचर्स के वो और आसान हो गए बिकॉज आधार बेस्ड ऑथेंटिकेशन वाला भी आ गया ई साइन आ गया है. ओके सो दिस दैट्स एन अगेन बिग थिंग व्हिच कैन हैपन. सर इसके बाद अगर मान लो फिजिकली साइन करके ले डॉक्यूमेंट हां ऑब्वियसली बाद में अगर आप फिजिकली लेते हो आपने आपने अगर ड्यू डिलीजेंस रखते हो ना तो कोई दिक्कत है नहीं. बट प्रॉब्लम क्या होता है ड्यू डिलीजेंस रखते नहीं हो आपका जो इंटर्न होता है वो कर लेता है जो ये होता है वो हैंडल करता है तो दैट बिकम्स एन इश्यू. ओके और मैं तो कई सालों से बोल रहा हूँ कि द इंस्टीट्यूट हैज टू टेक सम लीड एंड क्लैरिफाई अबाउट दिस डिजिटल सिग्नेचर्स बट अभी तक हो नहीं रहा है. ओके सो दैट्स अनदर इश्यू विद चार्टर्ड अकाउंटेंट्स. सो एनीवेज आपको व्हाट अ चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म और चार्टर्ड अकाउंटेंट शुड डू इन द एज ऑफ एआई इन हिज ऑफिस. ओके लेट अस टॉक अबाउट दैट. नंबर वन इज कि आपको खुद को चैट जीपीटी से कुछ डॉक्यूमेंट बनाना जरूरी है कुछ ड्राफ्ट्स जरूरी है. क्यों बनाना है अब बोले हम क्यों बनाए वो इसलिए बनाओ क्योंकि नेक्स्ट टाइम जब आपका इंटर्न जो है ना उसको आप अगर काम देते हो और वो आउटपुट चैट जीपीटी वाला आपको लाके दे रहा है तो आपको पता होगा कि चैट जीपीटी ने किया इसने नहीं किया है. नहीं तो वो आपको बनाते रहेगा और फिर आपको क्लाइंट बिल में बोलेगा आपको बिल दूं या चैट जीपीटी को दूं और आप क्लाइंट लूज करोगे. गेटिंग पॉइंट व्हाट आई एम सेइंग. ओके मैं चैट जीपीटी को अकाउंट्स देके बैलेंस शीट बना सकता है ये आप जान रहे हो वो ये कर सकता है. अगर आपको दिखने लगा कि ये जो सडनली एक एवरेज सा दिखने वाला इंटर्न मस्त बैलेंस शीट बना के ला रहा है विदाउट एनी एरर तो आपके दिमाग में ये आना चाहिए कहीं इसने चैट जीपीटी को लगाया नहीं या कोई एआई तो लगाया नहीं इसने. तो आज आप जाके ऑफिस में क्या करने वाले हो कि आपकी ऑफिस की एआई यूसेज पॉलिसी बनाओगे. इज इट वेरी क्लियर व्हाट आई एम ट्राइंग टू से. AI usage policy आपके ऑफिस में बनना बहुत जरूरी कि कौन सा AI किन चीजों के लिए मतलब किन कामों के लिए हमारे यहाँ पे यूज होगा या हमारे यहाँ जीरो AI यूज होगा ये आपको बनाना बहुत जरूरी है. नहीं तो अगर क्लाइंट को मालूम पड़ा कि आप ये चीज यूज करके ऐसा कुछ कर रहे हो तो वो आने वाला नहीं है. फिर चार्टर्ड अकाउंटेंट का काम क्या रहेगा मालूम है ना
सयाजी राव, फिर वो बना बना के रेडीमेड आ जाएंगे, अब बोलेंगे साहब साइन, ओके इतना ही काम रह जाएगा अपना। इसलिए इफ यू वांट टू रन योर ऑफिस इफेक्टिवली, आप आपको नहीं समझ में आ रहा है आपके ऑफिस में जो भी एक जूनियर बंदा होगा ना, लेटेस्ट बंदे जो नए होते हैं, टेक सावी गीक टाइप्स, कैच होल्ड ऑफ हिम, टेल हिम दैट फाइंड आउट व्हाट एआई वी कैन यूज, फाइंड आउट दैट इट इज कॉल्ड, आई टेल यू, एक्सेप्टेबल यूज ऑफ एआई इन अ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑफिस। ये नई पॉलिसी आपको आपके ऑफिस में बनाना बहुत जरूरी है। इनफैक्ट इंस्टीट्यूट एट इंस्टीट्यूट लेवल ओनली शुड कम आउट विद दिस, व्हिच इज कॉल्ड एज एक्सेप्टेबल यूज ऑफ एआई इन अ चार्टर्ड अकाउंटेंट ऑफिस। सो इट विल डिफाइन व्हाट इज एथिकल एंड व्हाट इज नॉन एथिकल, और एटलीस्ट व्हाट इज एथिकल, नॉन एथिकल की बातें ही नहीं करते हम लोग, है ना? क्योंकि देखो क्या होगा, ये इट विल वायलेट सो मेनी थिंग्स, इट विल वायलेट क्या, आपने एआई को कुछ पूछा, मतलब आपने एआई के साथ डेटा साझा किया, तो आपने क्या किया है, एआई की कंपनी को डेटा लीक कर दिया है, समझ रहे हो? सो डेटा लीकेज पॉलिसी, हमारे यहाँ नया लॉ है आपको पता है ना, डीपीडीपी एक्ट, ओके डिजिटल डेटा पर्सनल प्रोटेक्शन वाला जो एक्ट है, उसके तहत फाइनेंशियल डेटा इज अ पर्सनल डेटा, ऑब्वियसली आपके पास पूरा पर्सनल सेंसिटिव पर्सनल डेटा होता है, तो फर्स्ट तो चीज ये कर देगा कि एआई से उसने कुछ डेटा दिया और कुछ एनालिसिस पूछा, तो वो एआई के साथ डेटा साझा करता है, और अगर आप फ्री मॉडल यूज कर रहे हो तो आपका डेटा वो पूरी तरह से यूज कर सकता है, ओके उसका रन करने के लिए। नंबर वन, सो एक्सेप्टेबल एआई यूसेज पॉलिसी, वो दो तो क्या है ना, कल्चर के हिसाब से कि मेरे पास एक, मैं अकेला दो ही लोग काम करते हैं, तो मुझे एआई का बहुत यूज करने का, तो बहुत यूज करवा, डिपेंडिंग अपॉन क्लाइंट्स, ओके सी वेयर आई विल टेल यू, फर्स्ट इज इट शुड नॉट शेयर डेटा विद द एआई, सेकंड इज इट शुड नॉट स्टार्ट यूजिंग एआई जनरेटेड ड्राफ्ट्स एज इट इज, इट कैन आस्क सम हेल्प फ्रॉम द एआई, थ्री इज इट शुड नॉट गिव पीडीएफ फाइल्स टू एआई, हम आराम से दे सकते हैं ना। अभी मैं आपको बता दूं मेरा ऑफिस क्या करता है, मेरे बच्चे मेरे पास जो नए इंटर्न आते हैं ना, पहले हम लोग क्या करते थे, उनको दे देते थे लैंडमार्क केसेस के ऑर्डर्स और बोलते थे इसका ये बनाओ, रेशियो बनाओ, इसका ब्रीफ बनाओ, समरी बनाओ, तो पहले मेहनत करते थे, आजकल क्या करते हैं, वो पीडीएफ लेते हैं और नीचे उस पर प्रॉम्प्ट लिखते हैं, समराइज द अबव डॉक्यूमेंट इन द वे एडवोकेट प्रशांत माली ओके विल लाइक इन हिज लैंग्वेज, इतना सब लिखते हैं, वो आपका कॉन्टेक्स्ट ढूंढता है, मेरे लिए ढूंढता है, बिकॉज़ आई एम देयर एवरीवेयर, मैं वेबसाइट पे अवेलेबल हूँ, इन हिज कॉन्टेक्स्ट, और समटाइम्स अगर वो ऐसा लिखते हैं कि चार्टर्ड अकाउंटेंट सीए अमित शर्मा के नाम पे ढूंढे उसने, वो पूछेगा व्हाट इज द व्हाट काइंड ऑफ पर्सनैलिटी अमित शर्मा, तो ये लिखेंगे चार मुद्दे उसके लिखेंगे, फिर उससे आपका प्रोफाइल बनाएगा और आपकी भाषा में देगा और देता है। तो अगर ऐसी समरी आ गई आपकी, तो एक्सेप्ट नॉन एक्सेप्टेबल यूज है वो, इट इज नॉट एक्सेप्टेबल यूसेज कि आप उसको समरी निकाल के दे रहे हो, दूसरी आपकी बैलेंस शीट वो शेयर कर रहा है, तो नो डॉक्यूमेंट्स टू बी शेयर्ड विद द एआई, इनफैक्ट फ्री एआई, ओके ये सब आपको बनाना जरूरी हो जाएगा। बहुत सारी चीजें मैं आपके कॉन्स्टेंटली बात कर सकूंगा इस पे, लेकिन ये आपको थोड़ा सीखना चाहिए इसमें, सी इफ यू डोंट लर्न you have to learn now, so when you start learning you know how it works, how it behaves, how it ye see dikkat abhi kya hai na ki ai abhi aap se baat karne laga, pehle ye nahi tha, now you can talk to ai, it is conversational, you can talk to, you ask him ki looking at today's Mumbai weather, do you think I should travel from Andheri to Fort, wo turant bataye thinking, and then it gives you solution, बात समझी? बात, और ये क्या हुआ था, ये पहले वो टेक्स्ट देता था, अभी वो बोलता है, and you can choose the language, and how can you choose the language, अगर आपको किसी लड़की की आवाज अच्छी लगती है तो उसकी आप 30 सेकेंड के चार क्लिप्स रिकॉर्ड करके उसको दे दो, वो ऐसे बात करने लग जाता है,
ओके नाउ अगेन कमिंग बैक टू AI enabled साइबर क्राइम्स. सबसे बड़ा जो साइबर क्राइम होता है वो होता है दो जगह पे, डीप फेक वीडियो और डीप फेक ऑडियो. आप बोलोगे डीप फेक वीडियो और डीप फेक ऑडियो कहां गड़बड़ करेगा? KYC है ना, EKYC, वीडियो बेस्ड KYC. कल से आपने रील देखना शुरू कर दिया होगा कि ये जो फोन आईफोन 16 है इसका फेस लॉकिंग को उस आदमी का फोटो बताओ तो अनलॉक कर रहा है. कितनी बड़ी दिक्कत है, मतलब लाखों रुपए का फोन और आपके फोटो पे अनलॉक कर रहा है. तो ये होते हैं लूपहोल्स विच विल कम. फॉरगेट दैट डीप फेक वीडियो एंड डीप फेक ऑडियो. थोड़ा वीडियो को बाजू में रखते हैं, आपने देखा होगा बहुत सारा न्यूज देख रहे हैं मोदी जी की डीप फेक बन गई थी, डीप फेक वीडियो बनते रहते. ऑडियो की बात कर रहा हूं मैं. ऐसे सॉफ्टवेयर आ रहे हैं, व्हाट दैट सॉफ्टवेयर आर डूइंग, ये मेरा जो भाषण में बात कर रहा हूं वो आप रिकॉर्ड कीजिए. रिकॉर्ड करने के बाद में इट कन्वर्ट्स इट इनटू टेक्स्ट, पूरा भाषण मेरे टेक्स्ट में. ये तो बहुत सिंपल है, ये मेरा आईफोन 16 में वो आ गया है टेक्स्ट टू स्पीच. आप लोग आपके मोबाइल्स में भी आ गया है, व्हाट्सएप में नीचे वो माइक वाला बटन है उसको पकड़ के रखो और अब बात करो तो टाइप करता है वो, और वो टाइप करेक्ट करके भी करता है, AI यूज करके उसको करेक्ट करता है कि आप क्या बोलना चाहते हो, संदर्भ क्या था, उस हिसाब से वो चेंज भी कर लेता. ओके फॉरगेट दैट, आई एम सेइंग कि आप करवाओ स्पीच टू, आपने मेरा पूरा कन्वर्ट कर दिया. अभी आप क्या करो, अभी आप उस टेक्स्ट में चेंज करो, किसको, जो मेरा मैंने जो आपने टाइप किया टेक्स्ट है ना उससे मेरे मुंह में कोई वर्ड्स डाल दो, है ना, मैंने सिर्फ मदर बोला है, आप आगे कुछ लगा दो उसके ऊपर, है ना, गाली वाला, और मैं बोल रहा हूं और रिवर्स करो उसको तो मेरी आवाज में वो बोलेगा. समझ रहे कि मेरी आवाज आप कट पेस्ट कॉपी कर सकते हो, दैट इज कॉल्ड डीप फेक ऑडियो. बड़ा कुछ नहीं करना है, सिर्फ मेरे मुंह में कुछ आपको शब्द डालने हैं तो आप वो डालिए और वो इट इज व्हाई इज कॉल्ड डीप फेक. व्हाट इज कॉल्ड डीप फेक, वेन इट इज नॉट रिकॉग्नाइजेबल फ्रॉम व्हाट ओरिजिनल इज, दैट इज कॉल्ड डीप फेक. मतलब वो ओरिजिनल सा नहीं है, वो ओरिजिनल ही है. That is called deep fake audio. इससे क्राइम्स कहां हो रहे हैं कि आपको सडनली आपका इंटर्न, अगर आप कोई कैश लेके किसी को भेजो और वो फोन आ जाएगा आपको वो इंटर्न के आवाज में या प्यून के आवाज में कि मुझे पकड़ा गया, किडनैप हुआ, पैसा लिया जा रहा है, और आपको लगेगा वही बंदा बात कर रहा है, लेकिन बंदा कौन होगा, कोई और होगा. पूरा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग उन्होंने डीप फेक वीडियो पे चलाया, सिंगापुर की घटना है और उन्होंने पैसे ट्रांसफर कर दिए क्योंकि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में पांच लोग थे, पांचों बॉसेस थे. मैं मेरे को लगा कि ये बॉस है वो बॉस है मेरे से बात कर रहे हैं इन लोग, हाँ सब लोग बॉसेस है मेरे से बात कर रहे हैं, ट्रांसफर द मनी, इसने ट्रांसफर कर दिए, और ये पांचों के पांचों लोग डीप फेक थे और वो बात भी इस तरीके से कर रहे थे जिससे मुझे लगे कि वही है. सो डीप फेक वीडियोज कैन बी अ, इट इज अ रियालिटी, डीप फेक ऑडियोज इज अ रियालिटी. Where a chartered accountant should be very careful is, it is called trust but verify. I repeat, this is an old dialogue. What is it called? Trust but verify. क्योंकि अपने यहाँ तो पता है ना, ये बड़ा सा dialogue use करते हैं, मेरे पे विश्वास नहीं क्या? This is a very psychosomatic kind of a dialogue which we use. मेरे पे विश्वास नहीं है क्या तेरे को? हम लोग उसी में बह जाते हैं, हाँ विश्वास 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 होना चाहिए भाई, हाँ ट्रस्ट बट वेरीफाई क्या बोलेगा, हाँ विश्वास है लेकिन मैं वेरीफाई करूंगी. कड़ा पॉइंट, कैसे करोगे, आपको वीडियो कॉल आया, पैसा डिमांड कर रहे हैं, फोन करो उसको दूसरे नंबर से. ओके पुरानी वाली बात है अपनी. सो अपना ओल्ड एज विजडम इज गोइंग टू प्ले, प्लीज डोंट ट्रस्ट ब्लाइंडली दिस न्यू एज टेक्नोलॉजी. पब्लिक शिकार इसलिए हो रही है कि वो ओवर ट्रस्ट कर रही है टेक्नोलॉजी, मतलब सब सही, ऐसा मत करो.
मैं बता रहा हूं ये आप समझो, क्योंकि आप फ्रॉड का शिकार हो सकते हो, इसीलिए मत करो। आई एम नॉट सेइंग डिस्ट्रस्ट टेक्नोलॉजी, आई एम सेइंग ट्रस्ट बट वेरीफाई। यू कैन ट्रस्ट द टेक्नोलॉजी बट कीप वेरीफाइंग इट। ओके, सो एआई में सबसे बड़ा जो इंपॉर्टेंट है वो ये है, डीप फेक ऑडियो, डीप फेक वीडियो। ओके, दूसरी चीज ले आता हूं मैं इसमें। एआई में दो तीन दिक्कतें हैं। एक, एआई को बायस होता है, इट्स कॉल्ड एआई बायस। एआई बायस क्या है कि एआई कभी कभार एक ही की साइड लेने लग जाता है, क्योंकि एआई सीख रहा है। अभी मैं आपको एग्जांपल देता हूं कि आपने आपके अकाउंट्स की जो सेट करते हैं, आपके अकाउंट्स, आप अकाउंट सेट करने लग गए, AI is learning कि how to set an accounts, कहाँ एंट्री मारनी है, क्या गवानी है, क्या करना है, AI भी वो सीख जाएगा। और जब भी उसको शुद्ध अकाउंट करने हैं, वहां पे वो बायस आएगा उसका और वो गड़बड़ करना शुरू कर देगा। AI can be biased। दूसरी चीज बताता हूँ, AI can hallucinate। Now what is hallucination? Hallucination is कि AI भी लपेटता है, टोपी लगा रहा है, इसके चक्कर में यूएस का सुप्रीम कोर्ट का जज पागल हो गया। कैसे पता है? उसने सुप्रीम कोर्ट का यूजिंग ना, अपना इंडियन सुप्रीम कोर्ट इज आल्सो यूजिंग, ई कोर्ट्स कमेटी है अपने यहाँ पे, और उसमें एआई यूज कर रहे हैं, एआई टूल्स हैं हम लोग यूज कर रहे हैं। वो एआई जब वो जजमेंट टाइप कर रहा था, उसको फॉल्स केसेस ढूंढ के दे रहा था, केस लॉ ले रहा था, जेड वर्सेस के जो है नहीं, ओके, जस्ट टू सपोर्ट दिस। होता है लपेटा मारना, हम लोग जैसा सी, वो क्या है, हम लोग एग्जाम में कैसे स्टोरीज लिखते थे वैसा, दैट्स कॉल्ड एआई हैलुसिनेशन। सो एज अ प्रोफेशनल, एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट, आपको दो चार चीज हमेशा याद रखनी है, क्या ये डीप फेक तो नहीं है, क्या ये डीप फेक वीडियो ऑडियो तो नहीं है, इज इट AI not hallucinating? Second is AI not having bias on whatever things are happening? So when you are aware about this, you can take right decisions. See, मेरा आज session लेने के पीछे, session के पीछे आपको ये बताने का उद्देश्य आज का ये है कि as a professional, as a chartered accountant, आपके दिमाग में हमेशा एक click होते रहना चाहिए कि क्या ये AI की गलती, AI ने यूज किया ये तो नहीं है। वेरी इंपॉर्टेंट, अगर वो आप जब तक नहीं करोगे, तब तक आपको, आप AI की गलतियों का शिकार बन सकते हो, ये जरूरी है आपको ध्यान में देना। के अभी कमिंग बैक टू साइबर क्राइम्स अगेन, क्या इंडिया में साइबर क्राइम इन्फोर्समेंट अलग ढंग से होता है? जो 1930 का मैंने बताया कि 1930 में बोलो, सी यू हैव टू बी परसिस्टेंट, इफ यू आर नॉट परसिस्टेंट आपको कोई पुलिस मदद नहीं करती। मतलब पुलिस इतनी डेंजर है कि आप जाके बोलो कि मेरे 30,000 रुपए चले गए, पुलिस है ना मोबाइल पॉकेट में से निकालती है, बोलो देखो साहब मेरे भी गए थे कल। मतलब दैट लेवल में वी वर्क इन इंडिया। एफआईआर नहीं करने का हमारे इंडियन पुलिस को पीएचडी मिल सकती है कि कैसे आप एफआईआर नहीं करोगे, वो आपको इतना ज्ञान पे लेंगे कि आप थक के या कन्विंस होके एफआईआर नहीं करते हो, बट दैट शुड नॉट बी द केस। ओके, सो नाउ कमिंग टू कि इंडिया में साइबर क्राइम्स के लिए कौन से क्राइम्स ज्यादा होते हैं। सबसे पहले आज अगर हमें बताया, जो संडे मिरर पढ़ते हो, तो डेटा थेफ्ट, डेटा की चोरी सबसे ज्यादा। वैसे तो मैं लेक्चर मेरा चालू करता हूं तो यही बोलता हूं अक्सर कि 95% ऑफ पीपल लिसनिंग टू मी आर साइबर क्रिमिनल्स। जानना चाहते हो क्यों? हाँ नहीं, अनलाइसेंस थोड़ा दूर है, वो कॉपीराइट वायलेशन है। क्या आपके मोबाइल में MP3 गाने हैं? ये सुनो, वो क्या आपने खरीदे? अगर आपने नहीं खरीदे तो वो भी डेटा थेफ्ट है। ये छोड़ो, सबसे बेस्ट चीज है कि हमारे इंडिया की 3 नेशनल कीज है, पता है कौन सी?
कंट्रोल ए कंट्रोल सी कंट्रोल वी, ये हम पेट भर भर के यूज करते हैं, हमें लगता है कोई भी डेटा दिखता है अपना ही माल है, चलो मारो थोड़ा डेटा क्यों लेने का, एक पैरा पूरा ही ले लो, कंट्रोल ए कंट्रोल सी फिर कंट्रोल वी डाप लेने का, प्रोजेक्ट रिपोर्ट यहाँ वहां से डापो, पीडीएफ फाइल्स यहाँ वहां से डापो, मतलब पूछते रहे एक्सेल फॉर्मूला। सबसे ज्यादा सीएलओ रैंसमवेयर का शिकार इसीलिए हुए हैं क्योंकि वो एक्सेल फॉर्मूलास के पीछे दीवाने होते हैं बहुत लोग, मतलब कहां से भी कुछ मिले एक्सेल फॉर्मूला डाउनलोड करो। तो सीएलओ को अगर मुझे फिशिंग मेल भेजना है तो मेरा सब्जेक्ट लाइन क्या होगा, एक्सेल फॉर्मूला या न्यू एक्सेल शीट टू पुट योर वर्कलेस दिस फॉर्मूला फ्री, ओके, या न्यूली डिस्कवर्ड एक्सेल फॉर्मूला। तो आप क्या करेंगे, तुरंत डाउनलोड करेंगे और वो एक्सेल शीट डाउनलोड करेंगे, अपने यार काम कम हो गया, चलो काम कम नहीं हो गया, वही होता है आपका ट्रोजन हॉर्स, वही होता है रैंसमवेयर का सॉफ्टवेयर। जैसे आप एक्सेल शीट को चालू करते हो आपका पूरा कंप्यूटर स्क्रीन चला जाता है, डेटा हैक हो जाता है, सब सारा सारा चला जाता है। और रिसर्च है कि फाइनेंशियल प्रोफेशनल्स को लूटने में एक्सेल शीट का सबसे बड़ा हाथ है। तो आज का टेक अवे ये होना चाहिए कि अनआइडेंटिफाइड सोर्स से अगर आपको एक्सेल शीट्स आती है, एक्सेल का फॉर्मूला आता है, डोंट डाउनलोड। अभी आइडेंटिफाइड सोर्स क्या है, आप सिर्फ देखते हो ईमेल किससे आया, आ मेरे दोस्त से आया, आपको वो थोड़ा एक्सपांड भी करना है कि एक्चुअल मेल कौन सा है, कि एक्स वाई जी या itcommittee@icai.org से आया है, तो आपको क्लिक करके देखना है कि वो icai.org से आ रहा है या कोई रशियन वेब सर्वर से आ रहा है। सो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स विल फॉल प्रे टू क्राइम्स ऑन फिशिंग लिंक्स कमिंग टू देम ऑन SMS, व्हाट्सएप, ईमेल्स इन द डिस्गाइज ऑफ एक्सेल फॉर्मूला और एक्सेल शीट्स और एनीथिंग रिलेटेड टू फाइनेंशियल थिंग्स। अभी देखिए जो रिसर्च कि सबसे ज्यादा साइबर क्राइम्स हैपन वाया फिशिंग, सो फिशिंग से सबसे ज्यादा क्राइम्स साइबर क्राइम होते हैं। क्या क्या हो सकता है, आपका पूरा जो लैपटॉप है मोबाइल फोन है दैट कैन गेट कॉम्प्रोमाइज। तो करना क्या चाहिए इसके लिए, देखो आप लोग कुछ ज्यादा टेक्नोलॉजी जानते नहीं हो, मतलब जानते नहीं होंगे ऐसे मैं सोच रहा हूं। देन व्हाट टू डू, देन एवरी 3 months 4 months इट इज अ गुड वे ऑफ फैक्ट्री रिसेटिंग योर डिवाइसेस, टेक द बैकअप ऑफ योर डेटा एंड फैक्ट्री रिसेट योर डिवाइसेस। फैक्ट्री रिसेट क्या होता है, एवरीबडी नोस, ओके, फॉर्मेट लो लेवल फॉर्मेट करके डेटा बैकअप करके उसे करो, ताकि अगर कोई लॉन्ग टर्म आपसे डेटा चुरा रहा है तो वो गायब होगा। मैं आपको बताता हूं एक चार्टर्ड अकाउंटेंट की केस स्टडी, नाम नहीं लूंगा। उस चार्टर्ड अकाउंटेंट के पास थी 8 पॉलिटिशियंस की फाइल, ओके, 8 पॉलिटिशियंस की फाइल और 3-4 बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट बिल्डर्स थे, बड़े बिल्डर्स की फाइल। अभी अपने सेंट्रल एजेंसीज को करना था इन पे कार्रवाई, अभी जानते हो क्या करते हैं। अभी उनके लिए बकरा कौन था, चार्टर्ड अकाउंटेंट का नेटवर्क। उन्होंने क्या किया, चार्टर्ड अकाउंटेंट जिसके पास 15-16 लोग काम के लिए थे, उन्होंने डाल दिया ट्रोजन चार्टर्ड अकाउंटेंट के नेटवर्क पर। अभी चार्टर्ड अकाउंटेंट जो जो फाइल प्रोसेस कर रहा है वो 8 महीने तक इन लोगों की ये दिल्ली में बैठ के उसे लेते रहे, और 9वें महीने में विद कॉन्क्रीट डेटा दे रेड दिस 4 पॉलिटिशियंस out of 6 एंड 2 builders out of 3 एंड इवन द चार्टर्ड अकाउंटेंट। तो डेटा कहां से गया, आपके ऑफिस से, आपके ऑफिस से डेटा गया, इसलिए who became the weakest link, your clients. And because your clients were taken up by the central agencies, aapko bhi andar dala gaya, abatement of crime. Okay? Wo chartered accountant ko abhi bhi bail nahi mila hai.
वो चार में से तीन पॉलिटिशियन को बेल मिल गया, द क्लाइंट्स उनको मिल जाएगा। बिकॉज क्या है, पुलिस का लॉजिक क्या होता है, सेंट्रल एजेंसीज का, जो चला रहा है ऑपरेटर है, लेट्स नॉट ड्रॉप हिम बिकॉज वी कैन गेट मोर डेटा फ्रॉम हिम। ओके, सो बी कॉशियस कि हाउ योर नेटवर्क इज यूज्ड। देयर इज समथिंग कॉल्ड एज वीएपीटी, वल्नरेबिलिटी असेसमेंट पेनिट्रेशन टेस्टिंग, ये ऑडिट है। आप लोग सबका ऑडिट करते हो, आपके नेटवर्क और कंप्यूटर्स का ऑडिट होना भी जरूरी है। ये 6 महीने 1 साल में प्लीज डू दिस ऑडिट ऑफ योर नेटवर्क। सो उससे क्या आपका जो नेटवर्क है, इज इट नॉट इन्फेस्टेड। अभी मैं आपको और एक चीज बताता हूँ, रिवीलिंग। ये मैंने बताया कि सेंट्रल एजेंसीज कैसे चार्टर्ड अकाउंटेंट के अंदर घुस के डेटा निकाल लिया। अभी मैं आपको बताता हूँ डेटा गैदरिंग का सिंडिकेट होता है। वापस बता रहा हूँ, ध्यान से सुनो। फाइनेंशियल डेटा गैदरिंग का सिंडिकेट होता है। तो ये सिंडिकेट के हैकर्स ने, मैं भी सीए का नाम नहीं लूंगा बिकॉज यू नो दैट बिकम्स अ वेरी टॉल क्लेम, दे हैक्ड अराउंड 280 कंप्यूटर्स अक्रॉस द कंट्री ऑफ फाइनेंशियल प्रोफेशनल्स एंड दे वर गैदरिंग रियल टाइम डेटा फ्रॉम देयर, एनालाइजिंग दैट डेटा, अप्लाइंग एआई टू इट, creating financial profiles of this HNI people and selling in the market. Right, point? ये धंधा है। So creating real-time financial profile of HNIs and selling with analysis gives you more money. And they sign an agreement with the client, target client, that the source should not be disclosed. तो source disclose नहीं होता। So be aware कि you are sitting on a gold mine that's called data, financial data, and sometimes you have a lot of tricky financial data which is called raw data. Raw data में receipts, bills, invoices होते हैं जो आपने process नहीं किया। Okay, it is not information, but the information a chartered accountant processes from the data for his consumption is for a legal reason of audit and accounting. But the same data can be taken by a hacker or a cyber criminal and process it differently for different reasons. You understanding me? What I'm trying to tell you? Okay. And that is called inference data. I repeat, what is that called? Inference data. Now the dikkat ye hai life mein ki jo DPDP Act hai, the Data Processing Act apna jo Bharat ka law hai, it talks even GDPR at length talks about protecting the data, the digital data. The DPDP Act hai na, wo data ke bare mein, it protects only digitized data. DPDP Act CA के पास अगर पेपर में डेटा है उस पर लागू नहीं है वो डेटा। मतलब कल अगर आपको किसी ने इनवॉइसेस आके दिए पेपर में, उसकी किसी ने फोटोकॉपी करके निकल लिया, मतलब ले लिया डेटा, तो उस पर DPDP लागू नहीं है। ओके, पर अगर आपने जैसे उसको स्कैन किया, अपलोड किया और वो डेटा लीक हो गया तो DPDP लागू है। अगेन ब्रिंगिंग बैक टू इंफरेंस डेटा, DPDP Act इज नॉट applicable to inferred data, but अब inference data से आपके client का कितना बड़ा loss होता है आप देख सकते हो। मैंने आपको बताया कि देखो आपने बहुत सारा data gather किया है to make it into information of balance sheet, accounting details, जो भी PNL बनाना है आपको, लेकिन जो data आपने gather किया अगर वो ही किसी ने उठा के उससे inference निकाला, वो law के अंदर नहीं आ रहा है। आज मैं अगर CA Manish JDR जी का बहुत सारा डेटा सब जगह से निकाल रहा हूं, ओके, आई एम टेकिंग डेटा, आई एम जस्ट गिविंग एन एग्जांपल, मैं मनीष डेडिया जी का मैं डेटा निकाल रहा हूं इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स। आपको लगेगा कि आपका ICAI का डेटा बहुत बहुत मिल रहा है, क्या क्या मिलता है मैं ICAI का डेटा, आई डोंट वांट टू टेल यू, ओके, बट नंबर, कितने CP आपने अटेंड किए, कितने इंटरनेशनल CP अटेंड किए, बहुत कुछ निकल सकता है उसमें से डेटा। ओके, बहुत सारी चीजें निकलती, कौन सा ऑडिट एलोकेशन, कौन सा अप्लाई किया, ये हो गया मैं ICAI से डेटा लेके। ठीक है, मैं बैंकिंग डेटा जो रेडीमेड अवेलेबल है वो निकालूंगा, मैं इंश्योरेंस में कहां कहां इन्वेस्ट किया वो निकालूंगा,
फिर मैं जाता हूँ अमेजोन के पास, अमेजोन में से उन्होंने क्या क्या शॉप किया, कब कब शॉप किया वो निकालूंगा। ओके, फिर मैं जाता हूँ फेसबुक के पास, फेसबुक में क्या है, इनके दोस्त कौन से तरीके के, व्हाट टाइप ऑफ फ्रेंड्स ही इज हैविंग, व्हाट टाइप ऑफ पोस्ट ही इज लाइकिंग, व्हाट टाइप ऑफ पोस्ट ही इज होल्डिंग ऑन, मतलब आप स्क्रॉल करते हो ना तब रुकिए कहाँ पे हो ज्यादा देर, वो डेटा है मेरे पास। ओके, मतलब इनको पढ़ने के लिए क्या अच्छा लगता है, ये छोड़ो इनको पढ़ने के लिए दिन के कौन से समय में क्या अच्छा लगता है, ये भी ढूंढ सकता हूँ मैं। ओके, फिर मैं गूगल से जाऊंगा, गूगल में आप क्या सर्च करते हो वो ढूंढ लूंगा, फिर बोलेंगे मैं गूगल पर जाता ही नहीं हूँ, मैं डक डक गो यूज करता हूँ। आई होप यू नो व्हाट इज डक डक गो। डक डक गो इज एन अनदर सर्च इंजिन विच डजंट प्रोफाइल यू, वो आपका डेटा रखता नहीं है, तो आइडियली आपको डक डक गो आपके मोबाइल में होना चाहिए, तो वो यूज करता हूँ। फिर बोलेंगे मैं किसी को मेल भेजूंगा सीक्रेट, तो मैं प्रोटॉन मेल यूज करता हूँ, रेडिया जी बोल रहे हैं, एग्जाम्पल ले रहा हूँ, बोल रहे हैं मैं प्रोटॉन मेल में जीमेल यूज नहीं करता। प्रोटॉन मेल क्या है, आपका मेल जैसे भेजो डिस्ट्रॉय हो जाता है, किसको किसने भेजा मालूम नहीं पड़ता। लेकिन मैं कौन हूं, डेटा एनालिसिस वाला, मैंने ये भाप लिया कि आपके पास डक डक गो है, मतलब आप कांड करते हो, है ना, आपके पास प्रोटॉन मेल का अकाउंट है, मतलब आप ऐसे वैसे मेल भेजते हो, क्या भेजा मुझे नहीं पता, समझ रहे हो ना, इट इज एज गुड एज कि मेरे पास बड़ा चॉपर है, मतलब कुछ तो काटने के लिए आपने लिया है, मैं ये प्रूव नहीं कर पा रहा हूं कि आप काटक हो, कुछ बड़ा काट रहे हो, है ना, ये मेरा प्रूफ में बाद में ही निकल के आएगा, नहीं आपने कोई बड़ा भोपला बड़ा बड़ा कोई कंद लाया उसको काटने के लिए, बकरा काटने के लिए नहीं लिया, लेकिन वो बात की बात है। लेकिन आज मैं इतना सारा आपका बना लूंगा कि प्रोफाइल इतनी सारी आपकी बना लूंगा आपकी, इट इज कॉल्ड इन्फर्ड डेटा, इन्फरेंस डेटा। देखो कई बार मैंने गलत भी हो गया कि आपके पास इतना बड़ा चॉपर था, मतलब मेरे इन्फरेंस में क्या आ गया कि आप बड़ा कुछ तो काटते हो, पहला क्या आ जाएगा कि नॉनवेज ही काटते हो, लेकिन इससे आपने प्रोफाइल बना दी और ये प्रोफाइल मैं सबको बेचे जा रहा हूं, किसके पास बड़ा चॉपर है काटता है। अभी इस पे क्या हो रहा है, बड़ा चॉपर है काटता है, इस पे मेरे को इंश्योरेंस वाले पॉलिसी नहीं दे रहे, बात समझ रहे हो, क्यों नहीं दे रहे पॉलिसी, क्योंकि बोले साले ये तो कुछ लगते हैं अंडरग्राउंड के इंसान लगते हैं, चौपर ऊपर लगता है, एंड ही इज सो अफ्रेड ऑफ मी ही डजंट वांट टू कम एंड कंफर्म। और अच्छा उसका दूसरा देखो कि अगर वो आपने पूछा कि आपके घर में चौपर है वो क्यों खरीदा आपने, तो आपको गुस्सा आ जाएगा सर, मेरी प्राइवेसी पे हमला, मेरा चौपर इसको कैसे पता चलता है। ओके, और इससे दूसरी भी दुविधा आती है कि आदमी लोग आजकल हिस्टीरिक हो रहे हैं, साइकोसिस का प्रॉब्लम आ रहा है कि मेरे बारे में लोगों को इतना कैसे पता, और कुछ लोग तो मेरे पास आते हैं सर मैं कुछ सोचता हूँ ना तो वो इंस्टाग्राम मुझे ऐड बता रहा है, मतलब तो मैंने अभी कुछ बोला नहीं है, मुझे सोचा है, यू वांट बिलीव, कंसल्टेशन के लिए आते हैं मुझे, कहाँ कहाँ से आते लोग, कुछ लोग तो आते हैं सर वो सैटेलाइट ने मेरा दिमाग हैक कर लिया है, ये मतलब ये कंप्लेंट लेके वो डीसीपी तक जाते हैं, मैं रियल लाइफ बता रहा हूँ आपको, और फिर जज उसके पास जाकर हंगामा करते हैं, ये हो रहा है हिस्टीरिया। हमें टेक्नोलॉजी का डर इतना हमारे दिमाग में बैठ जाता है फिर। ओके, तो ट्राइंग टू टेल यू इज कि इन्फर्ड डेटा को लॉ का प्रोटेक्शन है नहीं, इसलिए आपको देखो हमें क्या होगा ना, आफ्टर समडे हम लोग खुद ही लॉबी बन जाएंगे, क्यों, बिकॉज एआई तो सब जगह देख रहा है मुझे, यहाँ थूक दूं तो एआई प्रोफाइल बनेगा साला, रास्ते में टूटता है, और ये आज की घटना है, मुंबई इज अ स्मार्ट सिटी, आपने देखा मुंबई की गलियों गलियों में कैमरे लगे हुए, वो कैमरा मंत्रालय में वो होते हैं मॉनिटर होते हैं, और वो मतलब मैं अगर मंत्रालय जाता हूँ और मुझे दूसरा सीए बोल देते हैं हाँ विजय मैडम को ये चेक करना है कि सवेरे 8 बजे निकली है मैडम और रात को 10 बजे तक कहाँ कहाँ गई, तो मुझे क्या करना है, उसको एक फोटोग्राफ देना है, नाम देना है बस, वो क्या करेगा जितने भी कैमरे मुंबई में लगे हैं वहां से वो क्लिप उठाएगा टक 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 और मुझे देगा, और मुझे बोलेगा ये इतने बजे कोहिनूर में थी, यहाँ से फिर वो घर गई, वो ओला में गई, इधर गई, तो ये
अभी मैं बता रहा हूँ मुझे स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट में सी अभी वो नॉट वर्किंग, अगर वर्किंग हो तो क्या करोगे, क्योंकि फेक सीसीटीवी कैमरा ये भी एक अलग डपोसला है। तो देखो क्या है, ताकि प्राइवेसी एक्टिविस्ट लोग है वो ऐसे डाउट ना ले, हम बोले कैमरा काम नहीं कर रहा है। इंडिया है ना, यहाँ पे तो मतलब बनाना एकदम पब्लिक को बनाना एकदम डायल का खेल होता है पॉलिटिशियंस का। सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू इज कि हम ये मूवमेंट तक भी जा सकते हैं साइकोलॉजिकली कि हम सब सुधर जाएंगे एज अ ह्यूमन रेस, कि कोई ना कोई मुझे देख रहा है हमेशा कैमरा से देख रहा है। सो देखो आप बिल्कुल विश्वास नहीं करोगे कि OSINT नाम है, OSINT क्या नाम है, ओपन सिस्टम इंटेलिजेंस। OSINT क्या करते हैं पता है आपको, अभी मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ। मैं परसों वहां चला केदारनाथ गया था, तो मैं ऑब्वियसली जहां जाता हूँ तो मतलब आई हैव पीपल नोन, खासकर पुलिस या जजेस, बिकॉज मैं पढ़ाता हूँ उनको, तो और मैं कई सारे बड़ी चीजों में इन्वॉल्व रहता हूँ, तो पुलिस को अक्सर बोल के जाता हूँ। तो मैंने वहां के SP को पहले ढूंढा उसे, फिर ढूंढ के हमने उसका OSINT निकाला, मतलब ओपन सिस्टम इंटेलिजेंस निकाला कि भाई ये बंदा है कौन, क्या है, किधर से है, किधर। और जब ये मैं उसके सामने बैठा था, मैं उसको सब बता रहा था कि ये सब मैंने निकाला। दो मोमेंट के लिए वो थोड़ा सा डर सहम सा गया था कि इतना सारा मेरा डिजिटल निकाल लिया। और वो मुझे बता रहा था कि वो शुरू हो गया, फिर दे आर ऑल्सो वेरी पैरानॉइड, सर मेरे फोन में ना गूगल ही नहीं है, रखता ही नहीं हूँ, तो थोड़ा ट्रैक करने लग जाता है। पर जैसे थोड़ी देर में बाद में बोला, बातों में बोले ना, तो बातें चली आ गई, बाद में बोलते मैं यूट्यूब में वो देख रहा था। थोड़ी देर में बोलते कि मैं यूट्यूब में ये जाके देख रहा था परसों। एक इसमें बोलते मैंने गूगल रखा नहीं है, दूसरे इसमें बोलते मैंने यूट्यूब में कि देख रहा था। यूट्यूब में ऐसे ही थोड़ी देख रहे हो, द मोमेंट आपने गूगल का कोई भी प्रोडक्ट खोला, गूगल इज ट्रैकिंग यू। आ गया उसके झांसे में, मतलब गूगल के कोई भी प्रोडक्ट से बच के नहीं रह सकते, कुछ नहीं तो आप जीपे कर रहे हो ना, इधर आप नहीं कर रहे तो कोई आपको कर दे, भले आप नहीं कर रहे लेने से तो आप लोगों के लेने, तो कहीं ना कहीं गूगल आप तक आ ही रहा है। ओके इससे वर्स्ट केस होता है, OSINT कैसे चलता है मतलब क्या, आजकल सब सेल्फी के दीवाने होते हैं, जहां तहां फोटो लो, ये लो, वो लो, आपके कैमरा में कहीं नहीं आया, लेकिन किसी के तो कैमरा के फोटो के पीछे आपकी फोटो आई है, और वो फेशियल रिकॉग्निशन आपको ढूंढ लेता है। और OSINT यही करता है, दुनिया भर के कैमरे में से आपकी फोटो को मैच करके मुझे ढूंढ के देना है, ये हम करते हैं। OSINT में हम कर लेते हैं, OSINT वाले ये कर लेते, तो आजकल कुछ बचा नहीं है कि आप ये करो करके। ओके सो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल व्हाट यू डू, Why you should be very careful what you do? Because अगर आप कोई बड़ा काम कर रहे हो लाइफ में, मतलब जैसे आपको एग्जाम्पल ले रहा हूँ कि आपको शेंजेन का वीजा चाहिए, या आप कहीं माइग्रेट हो रहे हो, वो भी ये डेटा लेते हैं। अगर आपके बेटों का या बेटियों का वीजा रिजेक्ट हो रहा है, उसका कारण ये है कि उन्होंने अपने कॉलेज के डेज में गालियां दी है, कोई पार्टी को पार्टी के साथ संलग्न हो गए, कोई हिंदू के बारे में बोल रहा है, कोई मुस्लिम के बारे में बोल रहा है, ये सब कर रहा है वो, तो यहां से AI उठाता है। एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट यू शुड नो LTITL, लार्सन एंड टुब्रो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी लिमिटेड जो है, उसको इनकम टैक्स का प्रोजेक्ट मिल चुका है। वो प्रोजेक्ट क्या करता है कि फेसबुक सोशल मीडिया में जो आप बता रहे हो ना कि मैंने ये गाड़ी खरीदी, मर्सिडीज के सामने जाके फोटो लेते हो, या BMW के सामने फोटो लेते हो, वो इन्फो उठा रहा है और वो आपके एसेट अगेंस्ट टैग कर रहा है। और उस टैग अगर वो ऐसे डिक्लेयर नहीं है, या आप ऐसे बोलते हो कि मैंने रोलेक्स की गाड़ी ली, तो वो ले लेता है कि रोलेक्स अंडर योर एसेट, अनडिक्लेयर्ड एसेट। ये वो सॉफ्टवेयर काम कर रहा है, इट्स कॉल्ड सोशल मीडिया इंटेलिजेंस। तो आप सोशल मीडिया में क्या कर रहे हो, क्या नहीं कर रहे हो, वो भी आजकल इनकम टैक्स या अपने जो टैक्स ऑर्गेनाइजेशन है, दे आर टेकिंग इनटू अकाउंट।
तो आपने डिक्लेयर किया हुआ इनकम और डिक्लेयर किया हुआ आपकी अकाउंटिंग अलग है, और इन्होंने आपके बारे में ढूंढा हुआ एक इंटेलिजेंस है, अगर आपका उस पर हाथ नहीं है लेकिन वो जान रहे। बोलिए मैम, बोलिए सर। मैं यही सुनना चाहता था, बिकॉज यही हम लोग करेंगे। हम लोग इंडियन इंडियंस आर गुड इन वन थिंग, यू नो व्हाट, रिवर्स इंजीनियरिंग। हम लोग उल्टा उल्टा ही सोचना शुरू करते हैं। अभी अब मैंने आपको बता दिया कि ये सब करते हैं, अभी यहाँ से घर जाते समय आप उल्टा सोचने लग जाओगे कि एआई को कैसे बनाए, है ना। मतलब जैसे मतलब हमने नहीं क्या लॉ आता है, इनकम टैक्स का लॉ आता है, तो नेक्स्ट डे हमारे लेक्चर्स कौन से चालू होते हैं कि इसको सरका पॉइंट कैसे करें, इसके लूपहोल कैसे ढूंढें। मतलब ये इंडियन साउथ एशियन, मतलब इंडियन लोगों को बुरा नहीं बोलो, साउथ एशियन लोगों की एनालिटिकल स्किल बहुत ज्यादा होती है। बट मैं आपको कॉशियस कॉशन रखना चाहूंगा कि जो अपनी जो लेंथ और ब्रेथ है ना दिमाग की, उससे कहीं ज्यादा एआई की होती है, इसीलिए दिक्कत है। हम टेम्पररी के लिए ये कर लेंगे, ओके, बट एआई क्या करता है, मैं जो पैरामीटर्स उठा रहा है ना, अभी आपने बोला मास्क पहन लेंगे, बराबर ना सीए साहब, मास्क पहन लेंगे आप, बराबर ना। मैं अभी आपका मास्क का उठा रहा हूँ, फेशियल रिकॉग्निशन के लिए मास्क आपने पहन लिया, ठीक है। एक मिनट, सीए एआई बेस्ड जो होता है ना, वो बहुत कुछ उठाता है। वो क्या उठाते हैं मालूम है, आपकी हेयर का कलर, हेयर का क्वालिटी, आपकी चलने की अदा। ये जो इंस्पेक्टर पकड़ा गया था ना अपने अंबानी केस में, वो चलने की अदा में पकड़ा गया, वो कैसे चलता है, ओके, तो ये सब उठाता है। तो वो इतने पैरामीटर उठाता है ना कि आपकी नाखून बड़े हुए हैं, कि नाखून में रंग लगा हुआ है, कि लेडी है तो कौन सा रंग कल लगा था, ये उसको डिस्पोजेबल में, कल आप कैसे चल रहे थे विदाउट मास्क, आज कैसे चल रहे हो, तो मतलब आप मास्क पी के भी चल रहे हो तो बता सकता है कि इट इज ही वाज ड्रंक, इतना उसकी काबिलियत बढ़ चुकी है। इसीलिए अपने को, मैं आपको ये सब बता रहा हूं कि आपको थोड़ा अवेयर रहना जरूरी है, आपको अवेयर रहना है, आपके क्लाइंट्स को अवेयर करना है, आप क्या प्रैक्टिस करते हो। मैं बता रहा ना, एक्सेप्टेबल एआई यूसेज पॉलिसी इन चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑफिस इज मस्ट, ओके, कि हम यूज कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं, कितना कर रहे हैं, किसके लिए कर रहे हैं। अच्छा, दूसरी चीज, आपके पास जो आप क्लाइंट को, अगर आप क्लाइंट को जब ऑनबोर्ड करते हो तो उसका जो फॉर्म यूज करोगे ना, उसमें आपको बकायदा लिखना पड़ेगा कि दिस योर चार्टर्ड एज योर चार्टर्ड अकाउंटेंट यू अलाउ मी टू यूज सर्टन एआई बेस्ड टेक्नोलॉजीज इन फॉर द प्रोफेशनल डिस्पेंसिंग माय ड्यूटीज प्रोफेशनल। ये आपसे लिख के लेना पड़ेगा, नहीं तो कल आके आपसे वो झगड़ेगा कि आपने एआई यूज किया, मुझे बोला नहीं, मुझे तो नहीं करना था, और आपके चक्कर में मेरा पूरा फाइनेंशियल डेटा एआई के लर्निंग में चला गया है। Okay, so now AI has made my profile in an X way when I was expecting that AI should make my profile in a Z way. इसपे झगड़े होंगे, okay? आप इसे जानो, समझो, सीधे मैं तो I keep constantly talking to international people. I have different ideas. मैं paper लिख रहा हूँ कि right to think. इतना important हो गया AI के जमाने में. एआई के डर से हम नहीं सोचेंगे, एआई के डर से हम सोचेंगे। तो ये अभी आज के सेशन के बाद में, मैं इतनी बार एआई बोल चुका हूं, आपके दिमाग में सिर्फ आज तक नहीं रहना चाहिए, आज कल परसों आपके ऑफिस में आपके इंटर्न्स जूनियर्स जो होंगे उनको, ओके, ये अवेयर रखो, आपके ऑफिस में ही एआई का एक ग्रुप बना लो, उससे बातें करो, क्या यूज करेंगे, क्या नहीं करेंगे, नहीं दिखना चाहिए मेरे इसमें, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, ये सब करो आप, तभी आप एज ए चार्टर्ड अकाउंटेंट्स यू विल गेट इवॉल्व। आज हमें एआई का जो इम्पेंडिंग थ्रेट है, सी आप क्या कर रहे हो एज ए चार्टर्ड अकाउंटेंट, यू एनालाइजिंग, आप समझ रहे हो, व्हाट डू यू डू, आप बैलेंस शीट बना दो, पीएल एंड स्टेटमेंट बना दो, व्हाट डू यू डू, आपको सामने मिला हुआ एविडेंस पे आप एनालाइज कर रहे हो। आप बोलेंगे मैं थोड़ा सा एडजस्ट कर देता हूँ, एडजस्ट करने का भी तो फॉर्मूला है, अगर वो एआई को आपने बोल दिया तो वो एडजस्ट कर लेगा, ओके, सो
एब्सोल्यूट अगर आपको जॉबलेसनेस नहीं चाहिए इसमें, तो आज हमें जागरूक होना बहुत जरूरी है. वी नीड टू बी अवेयर अबाउट इम्पेंडिंग थ्रेट ऑफ एआई टू अवर प्रोफेशन, whether it is chartered accountant, whether it is a lawyer profession or any kind of lawyer, where analysis is done, data analysis is done. And we, chartered accountants, financial professionals, they are majorly involved in AI. Abhi main aapko ek hi bata ke, I'll stop for questions. One is, today if you see, Apple ka jo artificial intelligence AI launch hua hai, usme agar aap text calculate karte ho na, मतलब आपको आपको किसी को कुछ भेजना है कि आपका इतना बिल हुआ, तो आपको सिर्फ फॉर्मूला लिखना है और इक्वल टू लिखना है टेक्स्ट के अंदर, कैलकुलेट करके बता रहा है. पहले कैलकुलेटर खोलना पड़ता है. अभी भी अगर आप ईमेल में फॉर्मूला लिख रहे हो, रूट ऑफ दिस अपॉन दिस इक्वल टू, वो इक्वल टू खुद निकाल के दे रहा है, वो कन्वर्जन करके दे रहा है कि यू नीड टू गिव मी दिस अमाउंट ऑफ डॉलर. आपने इक्वल टू लिखा तो ऑप्शन देते हैं आपको कि रुपीज में कन्वर्ट करूं, माउंट्स में कन्वर्ट करूं. सो द वे इट इज हेल्पिंग अस इज ह्यूमंगस. बट मैंने आपको वो सब चीज बताया कि वहां कहां अपने को कोई दिक्कतें कर सकता है. सो डोंट गेट स्ट्रेस्ड बट बी अवेयर एंड अपने आप को ढालो. ओके, अडॉप्ट. ह्यूमन बींग्स आर ऑलवेज अडॉप्टेड. वी नीड टू अडॉप्ट. We need to make our offsprings adapt to this new thing. Okay. Thank you for calling me here and thank you for listening to me. I can take few questions, if one or two questions, one question. Haan bolo. जनरल नाम से जो एंगेजमेंट लेटर्स था, उसमें अगर हम लोग स्कोप लिमिटेशन डालते या कुछ नेगलिजेंस के पार्ट के रिलेटेड हम लोग डालते, तभी दिक्कत ये है कि क्लाइंट एक्सेप्ट नहीं करता. व्हेन वी पुट दिस एआई यूसेज पॉलिसी, हम ये यूज कर सकते हैं इन फ्यूचर जाके अगर कोई डेटा हमको यूज करना है फॉर प्रैक्टिकल रीजन, तो इसका लॉ पॉइंट ऑफ व्यू में एक तो इंडिविजुअल लेवल पे क्या प्रोटेक्शन है और क्या इंस्टीट्यूट या इंडस्ट्री बॉडी इसके ऊपर कुछ आना चाहिए ताकि Thank you, everybody. I request our past seminar to be ready to be more found over things. Hello. Thanks. It's my pleasure to honor the last but not the least thing. एक ad आजकल बहुत चल रही है Airtel की, कि आपके आप जब ऐसे सिचुएशन में फंस जाते हो तो आप अकेले हो एंड देन समथिंग स्टार्ट्स ऑन. कि नहीं, जैसे वो बताते हैं कि एआई की मदद से हम एक्स वाई जी, वैसे हम बोल सकते हैं एज अ जेबी नगर कि नहीं, आप अकेले नहीं हो, हमारे साथ हैं एडवोकेट डॉक्टर प्रशांत माली जी, वो जिन्होंने आज बहुत अच्छे ढंग से एक्सप्लेन किए वेरियस फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स विच एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट में वी मे अकर और मे बी एज अ पर्सनल पीपल ऑल्सो वी मे हैव कम अक्रॉस एंड ऑल्सो हैव एंड रिकॉर्डिंग चालू है, रिकॉर्डिंग बंद करना है.